which is taught at MCOM level, your management, postgraduate diploma in management, advanced diploma in management, and diploma in entrepreneurship development. MCO 8 is for your MCOM third semester learners, as well as the third semester postgraduate diploma in management learners, and first semester of diploma in entrepreneurship development course. Today, with us, again, we have been fortunate to have Dr. Manoj Chaudhary from Central University, Maharashtra. Friends, whenever the word entrepreneurship comes to the fore, we are to some extent confused. Who is an entrepreneur? Then we visualize many prominent entrepreneurs. Then again, confusion takes place. The confusion is like when a group of blind people went to the market to see an elephant. They were told that let us go and see the elephant. The blind people touch different parts of the elephant. The person who touched the leg described the elephant as a pillar, a big, huge pillar. Elephant is like a huge, big pillar. The person who touched the body, he explained that no, elephant is just like a big wall. So different concepts develop. Anybody who is accustomed to a particular facet of entrepreneurship describes or believes that that is entrepreneurship. Earlier, before the concept of entrepreneurship developed, though the concept of entrepreneurship is age old age, the science of wealth, we can say. Whenever men learned to coordinate the various factors of production, in economics we have studied the various factors of production. What are the various factors of production? Prominently land, labor, capital, and entrepreneurship. Entrepreneur, he who brings or coordinate all the other factors of production is rewarded with a profit or interest, whatever it may be. So friends, in the journey today, we will learn a lot of things about entrepreneurship. This is block one, is introduction to entrepreneurship, in which we will come across various concepts, definition, meaning of entrepreneurship, how entrepreneurship grew, or the growth of entrepreneurship, or evolution of entrepreneurship, then role of entrepreneurship in economic development, then your theories of entrepreneurship, various theories of entrepreneurship. So friends, it is one of the most interesting and important subject, I would like to say. Before I request Dr. Chaudhary to start the lecture, my sincere and earnest request to all the viewers to keep their mic on switch off mode. It is recorded. You will get to know. So let us not interfere in the lecture. Whatever questions you are having in your mind, you can put it in the chat box, or you can ask directly by switching on your mic when I will give you an opportunity or at the end of the session. I am really thankful to all of you for joining the online class on entrepreneurship development, though today is a holiday. Thank you very much. Once again, I now request Dr. Manoj Chaudhary to take over and enter into the deliberation of the topic. So, sir, welcome once again, and I request you to begin the lecture for today's online class. Thank you very much. Thank you all. Thank you very much, sir. Good morning, learners. Today's topic is introduction to entrepreneurship. Entrepreneurship, basically, in this is your block one. In this, we will discuss about four units. In unit one, we will discuss concepts and overview of entrepreneurship. What is entrepreneurship? What are its different elements? Then evolution and growth of entrepreneurship in India, how it grew, how it came to the concept, and how it developed in India.
then role of entrepreneurship in economic development, as we have seen recently in our country, and complete lockdown was there, how things were going to worsen, and ultimately government was forced to start business activities, and the package which has been announced by the central government, most part of those concept is to develop business community. So we will discuss in detail. Then framework for entrepreneurship theories. Different theories are there. As such, later on when we will discuss, we will see entrepreneur never fit in an ideal profile. If we go through the example of different entrepreneurs, different people who have been successful, you will find people from different areas has become successful. So we do not have any single ideal profile which says that with the help of this person can become a successful entrepreneur. Some highly educated people are also successful. People not having good education are also successful. So many different profiles we are having. So first we will start with the concept meaning of entrepreneurs. An entrepreneur is someone who organizes, manages, and assumes the risk of business or enterprise. As rightly sir said, whatever resources you are having, all the resources are managed by the person who is owning that business or running that business. So he organizes all the resources, manages everything, and assumes the risk. Hopefully, most of you are from AMCOM, and earlier we have discussed that business never comes without risk. So risk is always there, and that is the major difference between an entrepreneur and a working employee. Working employees do not have any risk. Even during lockdown also, even after having some cuts, people were getting salaries, but jo businessman the, unka income zero tha. Unki earning zero thi. बट एक्सपेंडिचर लगभग लगभग जितने भी फिक्स कॉस्ट होते हैं वो सारे के सारे चल रहे थे. देन एंटरप्रेन्योर्स आर द क्रिएटर एंड बिल्डर ऑफ न्यू वेंचर दैट नॉट ओनली फुलफिल देयर ओन ड्रीम ब्रिंग ह्यूज फॉर्चून बट ऑल्सो मेक ए स्टोरी इम्पैक्ट ऑन सोसाइटी एंड अल्टीमेटली इम्प्रूव द क्वालिटी ऑफ लाइफ ऑफ पीपल. लेटर ऑन वी विल सी ऑल दीज थिंग्स इन डिटेल वॉट एंटरप्रेन्योर गिव टू द सोसाइटी, how they are changing society, because government cannot provide everything to the society. Most of the time in my class I used to discuss country is basically run by either entrepreneur or bureaucrats. Governments are basically coordinators. Most of the employment and everything is provided by entrepreneurs only. Then next we see two formal definitions. First one is Richard Cantillon. Richard Cantillon was basically an economist, and for the first time he gave a formal definition, and he defined it as a person who pays certain price for a product to resell it at an uncertain price. Whenever we talk about any type of business, raw materials are at fixed cost, labor are at fixed cost. मतलब business में जितने भी चीजें use हो रही है हर एक चीज के लिए वो एक निश्चित price pay कर रहा है, but उसका product किस price पे बिकेगा इसके बारे में कोई जानकारी नहीं, क्योंकि product कैसी होगी, उसके बाद market में उसका demand कैसा होगा, तो future उसका always uncertain है. जैसे आप लोग बहुत सारा प्रोडक्ट सेल वगैरह में खरीदते होंगे, या तीन चार साल पहले एक बार मैं मॉल में गया था तो मोस्ट ऑफ द फॉर्मल प्रोडक्ट्स वर हैविंग ह्यूज डिस्काउंट. द रीजन बीइंग फॉर्मल कपड़ा, जो फॉर्मल पैंट्स है या स्पेशली पैंट, शर्ट तो फिर भी बहुत सारे लोग अभी भी पहनते हैं. फॉर्मल पैंट्स यदि मैंडेटरी ना हो कहीं पे पहनना, यदि वो ड्रेस कोड का हिस्सा ना हो, या जैसे टीचर के लिए एक है कि आइडियली उसे जींस वगैरह में नहीं आना चाहिए, तो इस टाइप की रिस्ट्रिक्शंस ना हो तो हार्डली कोई यूथ फॉर्मल में पहनना चाहता है.
और फिर उस टाइम पे उन फॉर्मल पेंट्स की डिमांड मार्केट में नहीं थी, तो वो ह्यूज डिस्काउंट्स पे बिक रहे थे, क्योंकि वो बिका नहीं और उसको बिजनेसमैन घर में रखकर भी कुछ नहीं मिल सकता उसे, तो जिस प्राइस पे बिक रहा है उसे बेच रहा है। सो फ्यूचर इज ऑलवेज अनसर्टेन। सिमिलरली यू कैन टेक एग्जाम्पल ऑफ एग्रीकल्चर ऑल्सो। एग्रीकल्चर में उसे जो भी सामान लगना है, उसको लेबर लगना है, बीज खाद सारे सामानों का जो भी प्राइस लगना है, सब कुछ फिक्स है, सारा वो पे करता है। बट उसका जब क्रॉप आएगा, उसमें उसे क्रॉप अच्छे से घर आएगा भी या नहीं, वो बिकेगा या नहीं, किस प्राइस पे बिकेगा, एवरीथिंग इज अनसर्टेन। सो ही डिफाइंड एज अ पर्सन हुज पे सर्टेन प्राइस फॉर अ प्रोडक्ट टू रीसेल इट एट एन अनसर्टेन प्राइस, देयर बाय मेकिंग डिसीजन अबाउट ऑब्टेनिंग एंड यूजिंग रिसोर्सेज व्हाइल एज्यूमिंग द रिस्क ऑफ एंटरप्राइज। Then next, Oxford Dictionary has defined it as a person who set up a business or businesses taking financial risk in the hope of profit. As has said that whatever risk entrepreneurs take, the benefit or the whatever they are getting is either it is profit motive or it is passion. But most of the time, motive is profit only. Then next is nature and characteristics of entrepreneurs. As I told you in starting only, entrepreneurs do not fit in any ideal profile, but still some of the characteristics has been identified people. So or the researchers who is continuously working in this area. So, there is one question I will take after this class. So, first one is innovative. An entrepreneur has to be innovative. He must think differently. He must think out of box. He must come with some creativity. सो दैट बिकॉज मोस्ट ऑफ द कंज्यूमर्स जब भी कस्टमर मार्केट में जाते हैं या आप ऑब्जर्व करेंगे या अपने बारे में ही सोचेंगे, पीपल आर ऑलवेज लुकिंग फॉर समथिंग डिफरेंट। देन नेक्स्ट वन इज रिस्क बियरिंग। रिस्क इज ऑलवेज देयर। विदाउट रिस्क बिजनेस कैन नॉट बी इवन थॉट ऑफ। देन नेक्स्ट वन इज एक्सेप्टिंग चैलेंजेस। बिजनेस वर्ल्ड इज फुल ऑफ चैलेंजेस। डिफरेंट टाइप्स ऑफ चैलेंजेस आर देयर। Sometimes we have fashion change, sometimes we have climate change. Even in Odisha and West Bengal has been hit by again another disaster. So business organizations in those area, affected areas must have faced these challenges. Then organizing whatever resources they have, whatever resources they acquired for running the business, they have to organize all those things. Then next one is decision making. Business is all about decision making, as we discussed in our planning also. So we have to take regular decisions. Some are structured decisions, some are unstructured decisions. So in business, we have to take decision on continuous basis. Then managing, we have to manage everything, either it is manpower, either it is resources, either it is our supplier or market. मतलब सप्लायर से जब आप सामान लेते हैं उस समय से लेके आफ्टर सेल सर्विस तक सारी चीजों को मैनेज एंटरप्रेन्योर को करना होता है। नेक्स्ट वन इज डायनेमिक प्रोसेस। जो ये बिजनेस प्रोसेस है वो हमेशा बदल रहा है। इसमें कब क्या बदलाव आ जाए इसको केवल इसके बारे में पूर्वानुमान लगाया जा सकता है। इसके लिए आप कुछ सियोरिटी के साथ नहीं कह सकते कि आगे मार्केट में क्या होने वाला है, किस चीज की डिमांड ज्यादा होने वाली है, किस चीज की डिमांड कम रहने वाली है। जैसे एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल, अभी इस कोरोना पीरियड में आपने सैनिटाइजर के बारे में देखा होगा, जो उसके बारे में बड़ा अच्छा एक जोक आया था कि जो सैनिटाइजर है वो मेडिकल इंडस्ट्री का ऐसा बच्चा था जो अब तक कोई उसे पूछ नहीं रहा था, रातों रात वो आईएएस बन गया। मीन्स रातों रात उसकी इतनी डिमांड बढ़ गई कि 50-60 रुपए वाला सैनिटाइजर 200-250 रुपए तक बिकने लगा। सो
यू नेवर नो, बट ऐसा मोस्ट ऑफ द प्रोडक्ट्स के साथ नहीं होता है, फिर भी बिजनेस का जो प्रोसेस है वो काफी डायनेमिक है. देन नेक्स्ट वन इज नीड एंड इम्पोर्टेंस ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप, इसकी क्या आवश्यकता है और इसका क्या महत्व है. तो सबसे पहले है एंटरप्रेन्योरशिप हेल्प इन द फॉर्मेशन ऑफ कैपिटल बाय ब्रिंगिंग टुगेदर द सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट ऑफ पीपल. जो एंटरप्रेन्योरशिप है वो कैपिटल को बढ़ाता है, कैपिटल को क्रिएट करता है, फॉर्म करता है, जिसमें लोगों के सेविंग होते हैं. जैसे सपोज जो फर्स्ट मूवर्स होते हैं या फर्स्ट टाइम एंटरप्रेन्योर्स होते हैं, मोस्ट ऑफ द टाइम उनको बहुत ज्यादा फैसिलिटी बैंक्स के द्वारा या बाकी जगहों से नहीं होता है, तो वो अपने सेविंग से या फिर लोगों के इन्वेस्टमेंट, व्हाट एवर यू हैव, सम ऑफ यू माइट बी इन्वेस्टिंग इन स्टॉक मार्केट और समवेयर वेयर इफ यू आर परचेजिंग शेयर ऑफ सम कंपनी, इसका मतलब ये है कि आप उस कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हैं. Then provides large scale employment opportunities and increase the purchasing power of people. Employment सबसे ज्यादा, जैसे मैं starting में भी मैंने आपको बताया, सबसे ज्यादा employment generate business class के द्वारा भी ही किया जाता है, चाहे वो organized business sector से लेके unorganized sector तक हो. और जैसे ही employment opportunity बढ़ता है, लोगों की income बढ़ती है, और जब लोगों की income बढ़ेगी तो उससे लोगों का purchasing power बढ़ेगा. Then promotes balanced regional development in the country. इसका equal लगभग लगभग equal distribution होता है जो भी income होता है लोगों के बीच, और इससे फिर regional development balance रहता है. Help in reducing concentration of economic powers, power to own the factor of production in few hands. अब बहुत सारे लोग business कर रहे हैं तो सबके हाथ में कुछ ना कुछ power है. अब जैसे रिलायंस इज द लार्जेस्ट ग्रुप, टाटा इज ह्यूज ग्रुप, सो दे आर नॉट हैविंग एवरीथिंग इन देयर हैंड. अलोंग विद टाटा एंड रिलायंस, मेनी स्मॉल इंडस्ट्रीज आर आल्सो देयर, दे आर हैविंग देयर कॉम्पिटिटर्स, सो इट हेल्प्स इन रिड्यूसिंग द कंसंट्रेशन ऑफ इकोनॉमिक पावर. नाउ लेट अस टेक फ्यू क्वेश्चंस वी हैव, आई होप. Yes, passive motives is sometimes, as rightly sir said, you are thinking about it, but you are not implementing it. You are not just like we always think of doing something. जैसे क्लास में कई बार हम लोग डिस्कस करते हैं, जब स्टूडेंट्स का एग्जाम हो रहा होता है तो वो हर बार एग्जाम के टाइम सोचता रहता है कि एग्जाम खत्म होते ही बिल्कुल डेली रूटीन में अच्छे से पढ़ाई करना शुरू कर देना है. फिर अगला एग्जाम आ जाता है, अगले एग्जाम में भी वही सोच रहा होता है, और जो ऐसा नहीं करता है वो सक्सेसफुल हो जाता है. क्योंकि यदि 50 की क्लास होती है तो 50 में से 10-20% से ज्यादा लोग तुरंत सक्सेस नहीं पाते या अच्छा सक्सेस नहीं पाते. तो पैसिव मोटिव इज यू आर थिंकिंग ऑफ समथिंग, यू आर हैविंग आइडियाज, यू want to do something, but actually you are not implementing in reality. Then our next topic is benefits of being an entrepreneur. यदि आप business करते हैं, आप risk लेते हैं, आप capital investment करते हैं, आप दिन रात मेहनत करते हैं, क्योंकि being entrepreneur is totally different from being an employee. अब इसके लिए कुछ आप अपने आसपास से या वैसे भी पर्सनली इसके बारे में सोच सकते हैं. एंटरप्रेन्योर का कोई वीकेंड नहीं होता, उसके लिए कोई छुट्टी नहीं होता, उसके सर में या दर्द नहीं होता, या उसे कभी नॉर्मल बुखार नहीं आता. नॉर्मली एम्प्लॉयज को थोड़ा सर में दर्द होता है या थोड़ा सा फीवर जैसा लगता रहता है तो वो छुट्टी ले लेता है, उसके ELCL या मेडिकल लीव ये सारे नहीं होते. तो एंटरप्रेन्योर होना, बिकॉज दे वर्क 24/7, दे डू नॉट हैव मार्केट का वीकेंड है कहीं पे, जैसे यहाँ का मैं जहाँ रहता हूँ वहां का मार्केट फ्राइडे को बंद होता है, तो एंटरप्रेन्योर फ्राइडे को भी घर में नहीं बैठते होंगे, वो अपने सप्लायर के एरिया को विजिट करते होंगे, लोगों से कोऑर्डिनेट करते होंगे, अपने स्टॉक के बारे में
सोचते होंगे, क्योंकि डेली तो उनका बिजनेस आवर ही है। एक जो ऑफ वाला डे होता है वही जो भी डे टू डे रूटीन में वो नहीं कर पाते हैं वो करने का होता है। तो इसके बदले उन्हें क्या क्या बेनिफिट्स होता है? सबसे पहला, एज एन एंटरप्रेन्योर यू लर्न बेसिक स्किल्स लाइक टाइम मैनेजमेंट, क्रिएटिविटी एनहेंसमेंट, पैशन एंड स्ट्रेटजी प्लानिंग। जैसे आप कैसे टाइम को मैनेज करना है, बिकॉज यू हैव टू डू एवरीथिंग। देन क्रिएटिविटी एनहेंसमेंट, हाउ टू बी क्रिएटिव। जैसे सेम प्रोडक्ट है उसको आप अलग तरीके से कैसे प्रेजेंट कर सकते हैं, ग्राहकों को कैसे आप ज्यादा से ज्यादा आकर्षित कर सकते हैं। देन पैशन, फिर स्ट्रेटजिक प्लानिंग है, यदि कॉम्पिटिटर आपका कुछ कर रहा है, स्ट्रेटजी के ऊपर हमने प्लानिंग में काफी डिटेल में पूरा यूनिट डिस्कस किया था। तो ये बेसिकली प्लानिंग है जिसमें आप कॉम्पिटिटर का भी ध्यान रखते हैं। तो क्योंकि आप क्या कर रहे हैं एज ए बिजनेसमैन वो तो इम्पोर्टेंट है ही, लेकिन आपका कॉम्पिटिटर क्या कर रहा है, बिकॉज यू आर कॉम्पीटिंग विद देम। यदि वो आपसे बेहतर सर्विस देता है तो लोग उसके यहाँ जाने में बिल्कुल भी संकोच नहीं करेंगे, क्योंकि कस्टमर को जहाँ पे ज्यादा बेनिफिट मिलेगा, जहाँ बेटर सर्विस मिलेगा, वो वहां जाना पसंद करेगा। इट सर्टेनली हेल्प डेवलपिंग स्ट्रॉन्ग टेक्नोलॉजी स्किल और एक्सपर्टाइज इन की एरियाज। जो भी एंटरप्रेन्योर्स होते हैं, जैसे जैसे टेक्नोलॉजी डेवलप हो रहा है, अब जैसे बिलिंग के लिए मोस्ट ऑफ द प्लेसेस पे कंप्यूटर स्टार्ट हो चुके हैं, तो जो पुराने लालाजी टाइप बिजनेसमैन है उनको भी वो चार बटन दबाने याद है या प्रोडक्ट का कोड याद है, जो कोड डालते ही वो बिल जनरेट कर लेता है, या बारकोड स्कैनर है उसमें स्कैन किया और उससे फिर वो अपना बिल जनरेट कर लेता है, क्योंकि उसे टेक्नोलॉजी के साथ वो अपने आप को अपडेट करता रहता है, या और भी जो भी की एरियाज हैं जहां उसे अपडेट करने की जरूरत है। देन यू डेवलप द एबिलिटी टू कीप गोइंग इन द फेस ऑफ हार्डशिप। दिस इज वन ऑफ द बिगेस्ट एग्जांपल ऑफ टाइम ऑफ हार्डशिप, बट स्टिल बिजनेसमैन आर डूइंग एवरीथिंग। मोस्ट ऑफ द बिजनेसमैन आर गिविंग पेमेंट टू देयर एम्प्लॉयज with certain cuts or whatever, but still they are paying without any income. तो वो ये भी ability develop करता है कि जो कठिन समय आएगा उस time को कैसे handle करना है। अब जैसे lockdown खुलने के बाद मैं एक कपड़े के दुकान पे गया था, वही discuss कर रहा था कि अभी सर जी यदि और ये थोड़ा सा ज्यादा दिन तक continue होता तो शायद हमारे लिए ज्यादा मुश्किल हो जाता, क्योंकि अभी जो दो महीने गया उसमें हमारे सेविंग्स या एफडी वगैरह जो भी है वो सारे एग्जॉस्ट हो रहे थे, तो इसको खुलना जरूरी था, क्योंकि फिर अल्टीमेटली हम लोग भी स्टाफ को सैलरी नहीं दे पाते, हम भी देना चाहते हैं, क्योंकि अभी यदि हमने उनको सैलरी नहीं दिया वो चले गए तो हमें दिवाली के टाइम पे दिक्कत हो जाएगा। सो दे हैव प्लान फॉर द हार्ड टाइम and they have expertise ability to handle those hard times. Then by studying entrepreneurship and innovation in college, you can understand and adapt change, because change is a very core of entrepreneurship. यदि आप entrepreneurship study करते हैं, even government of India का भी एक ये recommendation है कि most of the higher education में entrepreneurship एक paper के रूप में पढ़ाया जाना चाहिए, because our current central government is highly emphasizing on मतलब employment giver rather than employment seeker। आप नौकरी लेने वाले ना बने, नौकरी देने वाले बने, और नौकरी देने वाले आप कैसे बनेंगे, जब आप कोई business start करेंगे। तो जब आप एंटरप्रेन्योरशिप और इनोवेशन के बारे में पढ़ते हैं या फिर उसको समझते हैं, तो फिर आप जो भी चेंजेस आ रहे हैं, क्योंकि चेंज तो बड़ा ही कंटिन्यूअस है, चेंज कभी रुकने वाला नहीं है। एज ए बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन या तो आपके पास ऑप्शन है कि आप मार्केट के हिसाब से चेंज करें, या नहीं तो धीरे धीरे फिर आपको आउट ऑफ मार्केट होना पड़ेगा। आपने ऑब्जर्व किया होगा जो आपके आसपास दुकानें रही होंगी, आज से 15 साल पहले वो दुकान कैसी रही होगी, आज कैसा है,
और यदि 15 साल पहले जैसा था वैसा ही होगा तो फिर आप उसके बिजनेस का लेवल देख सकते हैं कि उसके पास पहले 15 साल पहले कितना बिजनेस था, आज कितना बिजनेस है। देन यू डेवलप द एबिलिटी टू थिंक एंड देन डू बिग। आपके पास ये भी एबिलिटी विकसित होती है कि पहले आप सोचे और कुछ बड़ा करें। नॉर्मली ये हर एक इंडिविजुअल नहीं होता, इसीलिए हर एक इंडिविजुअल सक्सेसफुल बिजनेसमैन नहीं बन पाता। तो उसे पहले सोचता है वो और कुछ ना कुछ बड़ा करता है। और बात है कि इनिशियली लोग उसको सपोर्ट नहीं करते, लोग उसको क्रिटिसाइज करते हैं, बट यू एंटरप्रेन्योर्स मस्ट हैव एबिलिटी टू हैंडल ऑल दोस थिंग्स। एंड नेक्स्ट वन इज डू व्हाट यू एंजॉय। इवन एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, आप सब लोग मुल्तानी मिट्टी एक प्रोडक्ट है जिसके बारे में जानते होंगे। मुल्तानी मिट्टी इज नथिंग देन पीली मिट्टी, जो शायद जिनके एरिया के मिट्टी का कैरेक्टरिस्टिक्स वो होगा वो जानते होंगे। और उस मिट्टी में कुछ नहीं किया जाता, मिट्टी को ही बारीक पीस कर फिर उसे लोगों को बेच दिया जाता है। बट स्टिल इट इज गेटिंग वेरी गुड बिजनेस, पीपल आर एंजॉइंग इट। ठीक है, सो ऑल दोज थिंग्स आर बेसिकली व्हेनेवर वी टॉक अबाउट। Doing business can be done for anything, either it is smallest business। आप लोगों के एरिया में फ्रेंचाइजी है या नहीं मुझे नहीं पता, दिल्ली से यदि कोई लोग होंगे उनका एक BTW है, BTW has become brand, बिट्टू टिक्की वाला उसका पूरा नाम है, बट उसने अपनी ब्रांडिंग BTW के रूप में किया है। आज से 15 या 20 साल पहले वो एक रेडी पे बेचता था, आज आप किसी भी शॉपिंग सेंटर, बड़े से बड़े शॉपिंग सेंटर पे चले जाइए आपको उसकी फ्रेंचाइजी जरूर मिलेगी। शायद किसी ने उस टाइम पे सोचा भी नहीं होगा कि एक टिक्की वाला नॉर्मली रेडी पे ही बेचता है और रेडी पे ही वो बना बना के लोगों को बुलाता है। ठीक है, इवन डीमोनेटाइजेशन के टाइम पे आपने सुना होगा न्यूज में करोड़पति वो भजिया वाला, एक भजिया वाला है जिसके यहाँ से 500 और 1000 के करोड़ों के नोट मिले थे। सो ऑल दीज थिंग्स आर, कहने का मतलब ये है कि कुछ भी आप बिजनेस करेंगे उसमें आप सक्सेसफुल हो सकते हैं, बस आपको उस चीज को एंजॉय करना चाहिए, क्योंकि प्रेशर में आप नौकरी कर सकते हैं, आप बिजनेस नहीं कर सकते। उसके बाद अगला हमारा कुछ एंटरप्रेन्योर के प्रकार है, बहुत सारे अलग अलग टाइप के बिजनेस हैं जिसे आप कर सकते हैं और उसे सक्सेसफुली कर सकते हैं, तो अलग अलग बेसिस पे इनको डिवाइड किया गया है। सबसे पहला है बिजनेस एंटरप्रेन्योर। बिजनेस एंटरप्रेन्योर वैसा व्यक्ति है जो नॉर्मली बिजनेस छोटा मोटा दुकान किया, सामान खरीद के लाया, सामान को बेच। ठीक है, जैसे छोटे मोटे दुकान वाले होते हैं जिनको आप, जो आपके आसपास लोग होंगे दुकान वाले, उनको आप बिजनेस एंटरप्रेन्योर में ले सकते हैं। नेक्स्ट वन इज ट्रेडिंग एंटरप्रेन्योर। ट्रेडिंग एंटरप्रेन्योर्स आर बेसिकली व्हेन यू ट्रेड ओनली, यू आर नॉट इन द प्रोसेस ऑफ प्रोडक्शन, यू आर नॉट ओनली। बहुत सारे ऐसे इंटरमीडिएटरी टाइप लोग होते हैं जो एक जगह से ऑर्डर लिया, दूसरे जगह से सप्लाई किया। अभी के मेरे लास्ट बैच का 4 स्टूडेंट ने MBA कंप्लीट होने के बाद उन लोगों ने क्या किया, यहाँ वर्धा में हम लोग हैं, वर्धा के केमिस्ट से ऑर्डर लेता है दवा का, और नागपुर से, वहां का दो दोस्त उसके वहां नागपुर में है, दो यहाँ पे है, दो ने यहाँ से ऑर्डर लिया, ऑर्डर उसने व्हाट्सएप पे अपने दोस्त को भेज दिया और विद इन 6 आवर्स डिलीवरी का वो लोग प्रॉमिस करते हैं। और जब नागपुर में बड़े होलसेलर्स हैं वहां से उसे सस्ता मिलता है, तो यहाँ के होलसेलर से 10% डिस्काउंट पे भी देते हैं, एंड दे आर बिकमिंग वेरी सक्सेसफुल। अभी वो लोग कुछ नहीं कर रहे, वहां से होलसेलर से सामान उठा रहे हैं, यहाँ पे डिलीवर दे रहे हैं। सो दे आर जस्ट ट्रेडिंग, दे आर नॉट ओनिंग एनीथिंग, दे डोंट हैव एनी शॉप, They are not bearing risk. Simple, यहाँ से order लिया, वहां से जो दो दोस्त है वो सामान खरीद के बस में रखवा दिया, जो प्राइवेट बस कंपनी है, बहुत 2-3 कंपनी है जिसकी बस हर घंटे पे आती है, उनसे टाई अप किया हुआ है, ड्राइवर कंडक्टर को दे दिया, उस ड्राइवर कंडक्टर ने यहाँ बस स्टैंड में
यहाँ के पर्सन को दे दिया, उसने जाके सीधे दुकान पे डिलीवर कर दिया. देन नेक्स्ट वन इज इंडस्ट्रियल एंटरप्रेन्योर, दोज हु आर देयर इन प्रोडक्शन ऑफ समथिंग, जैसे रॉ मटेरियल लेना, फिर उसे प्रोसेस करना, देन डूइंग इट प्रोड्यूसिंग फिनिश्ड गुड्स और सेमी फिनिश्ड गुड्स. जरूरी नहीं है कि हर कंपनी में पूरा का पूरा सामान बिकता ही है, वो बनता ही है पूरा कंप्लीट सामान. बहुत सारे जगहों पे पार्ट्स भी बनते हैं जो आगे फर्दर प्रोडक्ट्स के असेंबल में, असेंबली या प्रोडक्शन में यूज किया जाता है. देन कॉर्पोरेट एंटरप्रेन्योर्स, व्हेन वी टॉक अबाउट मल्टीनेशनल कंपनीज व्हिच हैज अ प्रॉपर सिस्टम, दे हैव, एंड कॉर्पोरेट्स कैन बी ऑफ एनी टाइप, इट कैन बी प्रोडक्शन, इट कैन बी फाइनेंशियल, इट कैन बी सो एनी अदर टाइप ऑफ business can be there, so they comes under corporate entrepreneur. And next one is agricultural entrepreneur, basically those people who are there in agri business. And even in agriculture also many new types of businesses are emerging. अब जैसे बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं जिनकी बहुत ह्यूज डिमांड है, ठीक है, जो डेली बेसिस पे मतलब ह्यूज डिमांड में होते हैं, तो उसके फिर अपने एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस होते हैं. तो जो लोग इस टाइप के बिजनेस में है एग्रीकल्चर से रिलेटेड, दे आर कॉल्ड बेसिकली एग्रीकल्चरल एंटरप्रेन्योर. देन नेक्स्ट वन इज ऑन द बेसिस ऑफ टेक्नोलॉजी, ऑन द बेसिस ऑफ टेक्नोलॉजी टेक्निकल एंटरप्रेन्योर इज देयर. टेक्निकल से यहाँ पे केवल आईटी से रिलेटेड नहीं है, टेक्निकल यहाँ पे कई बार जो लोग अपने प्रोडक्ट में क्रिएटिविटी करते हैं, अपने प्रोडक्ट को डिफरेंटली प्रेजेंट करना चाहते हैं, या प्रोडक्ट के डेवलपमेंट में टेक्निकली साउंड है, और वो जनरल प्रोडक्ट भी हो सकता है, टेक्निकल प्रोडक्ट भी हो सकता है. और नॉन टेक्निकल एंटरप्रेन्योर्स वो होते हैं जो बेसिकली इन सब चीज़ों पर बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करते, वो अपना एक जगह से सामान खरीदा, दूसरे जगह बेचा, बीच में प्रॉफिट कमाया. दे आर नॉट बॉदर्ड अबाउट द डिजाइन और क्वालिटी और इम्प्रूवमेंट ऑफ प्रोडक्ट. देन प्रोफेशनल एंटरप्रेन्योर्स आर बेसिकली पीपल हु आर डूइंग बिजनेस प्रोफेशनली. जैसे कई बार आपने प्रोफेशनल वर्ड यू सुना होगा, तो दे हैव अ प्रॉपर सिस्टम, दे आर डूइंग बिजनेस विद अ प्रॉपर सिस्टम, प्रॉपर सेटअप. Then next we have on the basis of motivation. First one is pure entrepreneur. Pure entrepreneur are basically those people who has passion of becoming entrepreneur. They are first generation entrepreneur and they have started their business because of their passion. Okay, they want, they enjoy doing business. That's why they have entered into business. Then next one is guided by the motive of profit. Some there are some industries or some particular occasions are there when some good profit opportunity is there. Just like abhi ek wale ko maine dekha, abhi recently lockdown mein all over India paan ya baki cheezon ki dukaanein bilkul band hai. तो एक पान दुकान वाले को देखा, उसने अपने पान का बिजनेस बंद करके बेकरी का बिजनेस शुरू कर दिया. सो दैट ही विल एटलीस्ट बी एबल टू डू सम बिजनेस एंड अर्न प्रॉफिट, क्योंकि ऑलरेडी बिजनेस में था. लेकिन जब तक ये लॉकडाउन नॉर्मल नहीं होता, और वैसे भी महाराष्ट्र की पोजीशन सबसे बेकार है पूरे भारत में, तो महाराष्ट्र में कब तक नॉर्मल होगा इसके लिए कोई दूर दूर तक अभी कुछ फॉरकास्ट नहीं किया जा सकता. तो उसने कुछ और चालू कर लिया. अभी जैसे लोग घर में बैठे हुए थे, आप मास्क दिखते हुए रोड पे निकलते ही हर 10 कदम पे एक साइकिल पे या डंडी पे टांग के मास्क लोग दे रहे होते हैं, क्योंकि मास्क की डिमांड भी बहुत ज्यादा है और उसमें प्रॉफिट भी बहुत ज्यादा है, लगभग कुछ नहीं है, और 20 रुपए से कम का आपको कहीं भी कोई मास्क नहीं मिलेगा, उसमें कपड़ा कितना लगता है. तो then next one is induced entrepreneur. Because of some changes, some people enters into business. अब जैसे लोगों के पास कोई business नहीं है, कोई काम नहीं है,
अब कल ही जैसे मेरी गांव बात हो रही थी, हर जगह बिहार में भी सारी के सारे होटल्स और जो भी रेस्टोरेंट्स हैं वो बंद हैं। उसमें काम करने वाले कुछ वर्कर्स ने क्या किया है, अपने घर के सामने ही एक चूल्हा लगा के समोसे बनाना शुरू कर दिया, और उनके समोसे बहुत बिक रहे हैं, क्योंकि वो अभी पहले नौकरी कर रहे थे बट होटल्स बंद है, तो होटल्स में अब वो नौकरी जॉब कर नहीं सकते अभी जब तक बंद है, अभी वो खाली बैठे थे, उसके बाद उन्होंने ये काम करना शुरू कर दिया। से दे आर बेसिकली नाउ इंड्यूस्ड एंटरप्रेन्योर देन मोटिवेटेड एंटरप्रेन्योर दोज पीपल हु आर हाईली मोटिवेटेड अबाउट देयर बिजनेस। कुछ लोग ऐसे होते हैं, जैसे आगे हम डिस्कस करेंगे, कुछ लोग और कम्युनिटी ऐसा होता है, जो लोग उस कम्युनिटी से आते हैं दे रियरली प्रेफर टू डू बिजनेस, चाहे वो छोटा से छोटा बिजनेस करेंगे लेकिन बिजनेस ही करेंगे। एंड देन स्पॉन्टेनियस एंटरप्रेन्योर, कुछ ऐसा इंस्टेंट एक्टिविटी हुआ या इंस्टेंट कोई ऐसा सिचुएशन हुआ जिसकी वजह से पर्सन बिजनेस में आ गया। ठीक है, सो दीज आर सम ऑफ द टाइप्स ऑफ एंटरप्रेन्योर ऑन द बेसिस ऑफ। देन नेक्स्ट वन इज ऑन द बेसिस ऑफ स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट। तो फर्स्ट वन इज फर्स्ट जनरेशन एंटरप्रेन्योर। फर्स्ट जनरेशन एंटरप्रेन्योर्स आर बेसिकली, अब जैसे मेरे फैमिली में अभी तक सपोज सभी लोग जॉब करने वाले ही थे, कोई भी बिजनेस में नहीं था। मुझे या तो ऐसा कुछ अपॉर्चुनिटी मिला या मुझे कोई ऐसा सिचुएशन मिला या मैं खुद ही इतना मोटिवेटेड हुआ बिकॉज ऑफ प्रॉफिट, बिकॉज ऑफ अदर मेनी फैक्टर्स, एनीथिंग कैन बी देयर। अब जैसे कई बार यदि आप डिटेल में एनालाइज करोगे तो मार्केट के जितने भी वो कॉस्टली लग्जरीज हैं, चाहे वो महंगी गाड़ियां हैं या महंगे रेस्टोरेंट हैं या क्लब्स हैं, वो सारे के सारे लगभग लगभग बिजनेस क्लास के लिए ही बने हुए हैं। सर्विस क्लास, मैंने आज तक, मुझे 2007 से मैं यूनिवर्सिटी सिस्टम में हूँ, आज तक मैंने किसी प्रोफेसर को मर्सिडीज में या हाई लेवल कार में नहीं देखा, जो सबसे महंगी कार में देखा है दैट इज होंडा सिटी। तो हो सकता है कि कोई पर्सन ऐसा हो जिसका ये मोटिवेशन वो मतलब सैलरी तक सेटिस्फाइड ना रहना चाहता हो, जबकि उसका फैमिली बैकग्राउंड कुछ भी नहीं था बिजनेस का, फिर भी वो बिजनेस में एंटर करता है, तो ही विल बी टर्म्ड एज फर्स्ट जनरेशन एंटरप्रेन्योर। देन नेक्स्ट वन इज मॉडर्न एंटरप्रेन्योर। मॉडर्न एंटरप्रेन्योर आर बेसिकली पीपल हु आर डूइंग कंटेम्प्रेरी बिजनेसेस, जो रिसेंट बिजनेस है उसको वो कर रहा है, जैसे जो भी बहुत ज्यादा डिमांड में है या अभी फैशन में है, ऑल दोज बिजनेसेस आर डन बाय मॉडर्न एंटरप्रेन्योर्स। एंड क्लासिकल एंटरप्रेन्योर आर बेसिकली दोज हु आर इन्वॉल्व इन ट्रेडिशनल प्रोडक्ट्स और डूइंग बिजनेस इन ओल्ड फैशन, सो दे आर बेसिकली कॉल्ड क्लासिकल एंटरप्रेन्योर्स। Now this some classification has been done by Clarence Danhof, and these are some of the, you can say, the most important types of entrepreneurs, and most of the entrepreneurs fit in four categories, these four categories. So first one is innovative entrepreneur. Innovative entrepreneurs are basically those people who are always looking for some new thing, some new product, some new update in the product, or thinks differently. They always are in search of something out of box. Even those, they develop that type of product which competitors have not even thought of. Even that is also very risky. जैसे आप कुछ नया बनाते हैं तो उसको लोग एक्सेप्ट करेंगे ही, इसकी बहुत, इसके बारे में बहुत डाउट होता है, बट फिर भी वो नई नई चीजों की तलाश में रहते हैं, नए तरीके से नए नई सामानों की तलाश में रहते हैं। दूसरा टाइप है इमिटेटिव एंटरप्रेन्योर, मीन्स ये ऐसे लोग होते हैं जो
नई चीजों की खोज तो नहीं करते, बट जैसे ही देखा कोई नया प्रोडक्ट मार्केट में आया है और उसको लोग पसंद कर रहे हैं, उसको तुरंत कॉपी करते हैं, उस टाइप का प्रोडक्ट तुरंत बनाना शुरू कर देते हैं या उसको बेचना शुरू कर देते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि इस टाइप के प्रोडक्ट की डिमांड मार्केट में है, लोग इस टाइप का प्रोडक्ट पसंद कर रहे हैं। तो ये बेसिकली फॉलोअर्स होते हैं, एक बार इनोवेटर ने कुछ इनोवेट किया तो उसको फिर ये फॉलो करना शुरू करते हैं। नेक्स्ट में ये फैबियन एंटरप्रेन्योर फिर इनसे भी नेक्स्ट लेवल के होते हैं, ये थोड़ा सा वेट करते हैं, जैसे मार्केट में आया, लोगों ने उसको पसंद करना शुरू किया, बट फिर भी ये वेट करते हैं कि चलो ठीक है, एक दो बार तो कोई भी सामान खरीद लेता है, क्या लोग इसको कंटिन्यूअसली परचेज करते हैं, अपने रूटीन का हिस्सा बनाते हैं, ये उस लेवल तक वेट करते हैं और पूरी संतुष्टि के बाद ही फिर ये उस बिजनेस में एंटर करते हैं। और ड्रोन एंटरप्रेन्योर ऐसे लोग होते हैं जो अपने आप को चेंज करते ही नहीं, दे ऑलवेज थिंक जिस तरीके से मैं पिछले 20 सालों से बिजनेस करता आ रहा हूँ, वैसे वही परफेक्ट टाइप है, परफेक्ट बिजनेस का प्रोसेस है, और धीरे धीरे इनके आउट ऑफ मार्केट होने के चैलेंजेस बढ़ते जाते हैं। तो ड्रोन एंटरप्रेन्योर वो है जो कुछ भी अपने बिजनेस प्रोसेस में बदलाव करने के इच्छुक नहीं होते हैं, वो जिस तरीके से बिजनेस कर रहे थे वैसे ही करने का आगे भी कंटिन्यू रखना चाहते हैं। कुछ अदर टाइप ऑफ एंटरप्रेन्योर्स हैं जिसमें कॉमर्शियल एंटरप्रेन्योर है, सोशल एंटरप्रेन्योर है। कॉमर्शियल एंटरप्रेन्योर बेसिकली वो लोग हैं जो प्रॉफिट के लिए बिजनेस करते हैं और फिर उससे अपने बिजनेस को ग्रो करने पे ज्यादा फोकस करते हैं। सोशल एंटरप्रेन्योर ऐसे लोग होते हैं जो कुछ सोशल कॉज को लेके बिजनेस स्टार्ट करते हैं। अब जैसे कुछ, एक दिल्ली में मैंने एक देखा था, उसको बल्कि हम लोगों ने विजिट किया था, एक ऐसा कैंडल मैन्युफैक्चरिंग का यूनिट था जहां पे केवल ब्लाइंड लोग कैंडल बनाते थे और फिर उसको यूरोपियन कंट्रीज में एक्सपोर्ट किया जाता था। एक मतलब वो अच्छे लेवल का बिजनेस था, क्योंकि जैसा आप लोग जानते होंगे ईसाई धर्म का बहुत ज्यादा अच्छा पॉपुलेशन है वर्ल्ड में, और उनके हर एक प्रोसेस में कैंडल की काफी प्रधानता है, तो उसको लेके काफी यूरोपियन कंट्रीज में या अमेरिकन कंट्रीज में काफी उसकी डिमांड है। तो वो बिजनेस बेसिकली कैंडल का बिजनेस किया जा रहा था, बट वो एक सोशल कॉज उसमें इन्वॉल्व था कि वो ब्लाइंड लोगों को एम्पावर किया जाना था। ठीक है, अब जैसे रिलेशनशिप बिटवीन एंटरप्रेन्योर एंड एंटरप्रेन्योरशिप, अभी हम बार बार ये दो टर्म डिस्कस कर रहे थे, तो सबसे जो मेजर डिफरेंस है, एंटरप्रेन्योर एक इंडिविजुअल होता है, वह पर्सन होता है जो बिजनेस को स्टार्ट करता है, और एंटरप्रेन्योरशिप जो रिजल्ट है, जैसे ऑर्गेनाइजेशन एस्टैब्लिश हो गया, दैट इज एंटरप्रेन्योरशिप। तो पहला डिफरेंस यही है, एंटरप्रेन्योर एक पर्सन है और एंटरप्रेन्योरशिप एक प्रोसेस है जिस प्रोसेस के थ्रू ऑर्गेनाइजेशन एस्टैब्लिश किया जाता है। फिर एंटरप्रेन्योर एक ऑर्गेनाइजर है, वो चीजों को ऑर्गेनाइज करता है, जो भी उसके पास रिसोर्सेज है उसको ऑर्गेनाइज करता है, एंटरप्रेन्योरशिप ऑर्गेनाइजेशन है। फिर एंटरप्रेन्योर इनोवेटर है, जो इनोवेट करता है, एंटरप्रेन्योरशिप इनोवेशन है, जो कुछ भी नया दिखता है हमें, दैट इज एंटरप्रेन्योरशिप। एंटरप्रेन्योर रिस्क बियरर है, और एंटरप्रेन्योरशिप रिस्क बियरिंग प्रोसेस है। देन एंटरप्रेन्योर एक मोटिवेटर है और एंटरप्रेन्योरशिप मोटिवेशन है। फिर एंटरप्रेन्योर एक क्रिएटर है और एंटरप्रेन्योरशिप क्रिएशन है, जो हमें सामने दिखता है। देन एंटरप्रेन्योर इज विजुअलाइजर, एंटरप्रेन्योरशिप इज विजन, एंटरप्रेन्योर इज लीडर, एंटरप्रेन्योरशिप इज लीडरशिप, एंड एंटरप्रेन्योर इज इमिटेटर, एंड एंटरप्रेन्योरशिप इज इमिटेशन। सो दीज आर द मेजर डिफरेंसेस बिटवीन एंटरप्रेन्योर एंड एंटरप्रेन्योरशिप। दिस माइट नॉट बी विजिबल एंड ऑल्सो आई एम गोइंग अ बिट फास्ट देन माई यूजुअल स्पीड बिकॉज द कंटेंट विच आई हैव टू कवर इन 1.5 आवर, यूजली वी टेक 4 to 5 hours टू कंप्लीट इट। सो इफ यू हैव एनी डाउट ऑन एनी टॉपिक इन बिटवीन, यू मे आस्क
in your chat box. Otherwise, we will have a discussion after completion of this unit. Then entrepreneur versus manager. Entrepreneurs are basically the employer, the person who has started business, the person who is working from himself, the person who is bearing risk, and managers are basically employee working for others, working in others' organization. Their prime motive is salary and incentives or other rewards. And for this entrepreneur, that is profit. So, ये majorly हम differences read out कर देता हूँ मैं broadly. Basically, entrepreneur और manager में वही है कि entrepreneur का अपना business होता है, वो अपने लिए काम करता है. अब उसका जो भी profit है, वो उसका अपना है. Loss है, वो भी उसे bear करना होता है. Manager दूसरे के लिए काम करता है, दूसरे के organization में काम करता है, उसे salary दी जाती है. अच्छा काम करेगा तो उसे इंसेंटिव्स वगैरह दिए जाते हैं. तो पॉइंट ऑफ डिस्टिंक्शन, सबसे पहला गोल मैनेजमेंट है. एन एंटरप्रेन्योर स्टार्ट्स अ वेंचर बाय सेटिंग अप अ न्यू एंटरप्राइज फॉर हिज पर्सनल ग्रेटिफिकेशन, अपने व्यक्तिगत संतुष्टि के लिए वो ऑर्गेनाइजेशन सेटअप करता है. मैनेजर मैनेजर का जो है रेंडर हिज सर्विस टू एंटरप्राइज ऑलरेडी सेटअप बाय समवन, जो एंटरप्रेन्योर के द्वारा एस्टैब्लिश किया जाता है ऑर्गेनाइजेशन उसमें वो काम करता है. स्टेटस के बेसिस पे एंटरप्रेन्योर इज द ओनर ऑफ द एंटरप्राइज और मैनेजर जो है वो सर्वेंट, या सर्वेंट थोड़ा सा रिस्पेक्टफुल वर्ड नहीं है, एम्प्लॉई हम कह सकते हैं. अ मैनेजर इज द एम्प्लॉई ऑफ इन द एंटरप्राइज. रिस्क, एंटरप्रेन्योर बियर ऑल रिस्क एंड अनसर्टेनिटी इन्वॉल्व इन एंटरप्राइज. जो भी आगे प्रॉफिट होना है, लॉस होना है, व्हाटएवर दैट विल बी बियर्ड बाय दिस एंटरप्रेन्योर. अ मैनेजर बीइंग अ सर्वेंट डज नॉट बियर एनी रिस्क इन्वॉल्व इन द एंटरप्राइज. यदि वो पूरे महीने काम कर रहा है तो पूरे महीने के बाद उसे सैलरी जरूर मिलेगी. देन रिवॉर्ड, एंटरप्रेन्योर फॉर हिज रिस्क बियरिंग रोल ही रिसीव्स प्रॉफिट और ए मैनेजर रिसीव्स सैलरी एज रिवॉर्ड फॉर हिज सर्विस. देन इनोवेशन, एज एन इनोवेटर he is called a change agent who introduces goods and services to meet changing need of the customer. ab jaise bahut sara abhi jab ye lockdown hua tha us time pe bahut sari cheeze bahar nikal ke aayi. ab pichle class mein bhi hum discuss kar rahe the jaise ki kya need create kiya ja sakta hai ya planning ka kuch impact aata hai kya logon ke buying behavior pe. इवन ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा मैक्सिमम जो हमारे एक्सपेंडिचर है एक्सेप्ट आवर बेसिक नीड. यदि किसी की 1 लाख सैलरी है और वो मंथली फैमिली में 50,000 रुपये खर्चा करता अपने फैमिली पे, तो आई एम वेरी मच श्योर और होपफुल कि कम से कम वो 60% अमाउंट नॉन एसेंशियल रिक्वायरमेंट्स पे खर्च करता होगा. जो बिकॉज ऑफ द प्रमोशन ऑफ द कंपनी और प्लानिंग ऑफ द कंपनी और एडवर्टाइजिंग ऑफ द कंपनी इट हैज बिकम नेसेसरी फॉर आवर लाइफ. अब जैसे स्टार्टिंग के 2 महीने में कोई मॉल नहीं खुले थे, कोई पार्क नहीं खुला था, कोई धार्मिक संस्थान नहीं खुला था, सभी लोग घर पे थे. और हैरानी की बात यह है जो रेगुलरली बीमार पड़ते थे बहुत कम, एटलीस्ट मैंने तो अपने कॉन्टेक्ट में देखा है कि बहुत कम लोग बीमार पड़ रहे थे. ठीक है, सो ऑल दीज थिंग्स आर डन, दे ऑल दीज चेंजेस हैज बीन मेड बाय एंटरप्रेन्योर्स एंड बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस आल्सो. ना कहीं बाहर खाने की किसी की इच्छा हुई, ना घूमने की इच्छा हुई. सो ऑल दोज आर बेसिकली डन बाय एंटरप्रेन्योर्स एंड बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस आल्सो ओनली. एंड इनोवेशन, अ मैनेजर एग्जीक्यूट द प्लान ऑफ द एंटरप्रेन्योर. वैसे नेक्स्ट स्लाइड पे अभी हम डिस्कस करेंगे. मैनेजर्स आर ऑल्सो गेटिंग रोल ऑफ एन एंटरप्रेन्योर, दे आर कॉल्ड इंट्रप्रेन्योर. इसमें टाइपिंग मिस्टेक हो गया था एक्चुअली, मटीरियल से मैं कॉपी कर रहा था, मटीरियल में भी ये मिस्टेक था और मैं एडिट इसमें नहीं कर पाया, मैंने अपने पास कर लिया है. जो लास्ट कॉलम है दैट इज इंट्रप्रेन्योर. बेसिस ऑफ डिफरेंस इज देयर, एंटरप्रेन्योर इज देयर एंड अगेन एंटरप्रेन्योर इज देयर, सो दैट इज इंट्रप्रेन्योर.
Intrapreneurs are basically those individuals who are working in an organization, but they are having the right for innovation. They can make changes, means they are able to do most of the thing an entrepreneur are doing inside that organization. So these, let us see some of the differences. They are also called corporate entrepreneurs. Corporate entrepreneurs are basically those people who are working in an organization, working for an entrepreneur, but they are in a position to do most of the thing. Most of the top level managers come under this category. So basis of differences, first one is dependency. An entrepreneur is independent in his operation, but entrepreneur is dependent upon the entrepreneur, that is the owner. Yadi wo kuch karna bhi chahta hai to pehle use apne entrepreneur ke paas presentation dena hoga, usse approval lena hoga, uske baad wo implement kar sakta hai. Then raising of funds, he or she himself raises funds required for the enterprise or intrapreneur. Funds are not raised by the entrepreneur. क्योंकि जैसे उसे कुछ नया करने का या नया सोचने का परमिशन दिया गया, अब वो नया प्रोजेक्ट बनाएगा. That project will be presented in front of the decision making committee or entrepreneur himself. Then he will fund that idea. Then risk, he or she bear the risk associated with the enterprise. Entrepreneur bears all the risk, and in case of intrapreneur, he or she does not fully bear the risk associated with the enterprise. And operation, he or she operates from the outside, and intrapreneur operates inside the organization from within the organization. So till this point, anyone has any doubt, they can ask by unmuting their mic. There are many, we have received a question from Rudra Pratap. There are many, you can say, policies regarding this. First, Mudra loan is there, where you are in a position to get a small amount and start your business. Then you might have heard about PMEGP, Prime Minister Employment Generation Scheme. In that, a good number of products are there. I hope nearly 500, at least minimum 350 plus product categories are there for which you can approach any bank, and government will give you subsidy. So you will be in a position to get huge loan, and even this I can say the subsidy amount is nearly 35% for females and for others also. So let us continue with our next topic, evolution and growth of entrepreneurship in India. So stages wise it has been given. First one is middle age. In the middle age, the term entrepreneur was referred as person who was managing a large number of projects. If people are managing different projects, they were considered as entrepreneur. Then in 7th century, the entrepreneur was a person who used to have a contractual arrangement with the government to perform a service or supply some goods. Many suppliers of governments are there. So they were termed as the entrepreneur. In 18th century, in starting also, we have discussed about this definition and about Richard Cantillon. Richard Cantillon is considered as the first person to give a formal definition of entrepreneur. He was basically a French economist who applied the term entrepreneur to business for the first time. And his definition, we have already seen that a person who buys everything for a certain price, process it, then sell it as
an uncertain price. So in 18th century, first time it was defined, the formal definition was given to entrepreneurship. Then in the 19th century, the entrepreneur were not distinguished from managers. They were viewed mostly from the economic perspective. So basically, they were considered as doing business, earning profit. So economic perspective was majorly there. Then in 20th century, during considered entrepreneur as business promoter and viewed the promoters as the one who transformed ideas into a profitable venture. Means once you have some idea and you are converting into a business or enterprise and giving employment to people, looking for earning profit, providing products and services to the masses. And in 21st century, according to some research scientists like they want to be an entrepreneur, it was not necessary that an individual generate an entire new idea. But he is adding incremental value to the current product or service, he can rightly be called an entrepreneur. अब जैसे बहुत सारे ऐसे product आप देखेंगे जिसमें बहुत ज्यादा changes नहीं लाए गए, लेकिन फिर भी वो अलग तरीके से promote किए जा रहे हैं। अब जैसे एक मैंने आपको example बताया, ये मुल्तानी मिट्टी का, मिट्टी नहीं, नए तरीके से तो आया नहीं, उसको मैन्युफैक्चर नहीं किया गया। इवन हम लोग बहुत पुराने समय से, मुझे भी याद है जब हम लोग छोटे थे, यदि किसी की डेथ हो जाती है तो हमारे में दसवें दिन पूरा बाल मुंडवाया जाता है, और बाल मुंडवा के उस टाइम तक एटलीस्ट उस दिन साबुन नहीं लगाना होता था, नदी में जाके नहाते थे और वहीं से पीली मिट्टी से सर धोते थे और शरीर में लगाते थे। तो इट वॉज पार्ट ऑफ आवर ट्रेडिशन, पीली मिट्टी पहले भी लोग लगाते थे, अब उसको एक नया नाम मुल्तानी मिट्टी दे के उसको मॉल्स में, बड़े बड़े मॉल्स में प्रमोट किया जा रहा है, और मुझे नहीं लगता कि वो 1000-2000 से कम रुपए किलो बिक रहा है। तो जरूरी नहीं है कि आपके पास नया प्रोडक्ट ही होना चाहिए। अब जैसे चाय पत्ती में आप देख लीजिए, अलग अलग तरीके से लोग प्रमोट कर रहे हैं, उसने उसमें कुछ पत्ती डाल दिया विदाउट प्रोसेस किया हुआ एंड इट इज प्रमोटेड डिफरेंटली। तो बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं। अब फीमेल प्रोडक्ट्स को बहुत ज्यादा डिटेल में यहाँ पे मैं डिस्कस नहीं करूंगा, क्योंकि काफी टाइम लग जाएगा, फिर हम मार्केटिंग टाइप के चीजों में चले जाएंगे। तो उसमें कैसे कैसे इनोवेशंस होते हैं, यू कैन अंडरस्टैंड। सो All these things are there कि मतलब जरूरी नहीं है आप नया ही कोई सामान बनाएं। आपने यदि कहीं पे आजू बाजू पे ही कहीं पे थोड़ा सा कट भी लगा दिया तो वो एक फैशन चेंज हुआ एंड इट विल बी इन ह्यूज डिमांड इन मार्केट। देन फैक्टर्स अफेक्टिंग ग्रोथ ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप इन इंडिया, फर्स्ट वन इज पर्सनालिटी फैक्टर। पर्सनालिटी ट्रेट्स हम नेक्स्ट स्लाइड पे पूरा डिटेल में देखेंगे कि क्या क्या पर्सनालिटी ट्रेट्स हो सकता है, जिसमें आपका प्रोएक्टिव, इनोवेटिव एंड मेनी अदर फैक्टर्स आर देयर। फिर एनवायरमेंटल फैक्टर, एनवायरमेंट इन आवर मैनेजमेंट वी हैव सी टाइप्स ऑफ एनवायरमेंट्स आर देयर, इंटरनल एंड एक्सटर्नल। इंटरनल व्हिच इज इनसाइड द ऑर्गेनाइजेशन, एक्सटर्नल व्हिच इज इन योर कंट्रोल। फैक्टर्स आर आल्सो देयर, इवन the government which changes, for next political factor is there, political factor, different types of political parties are there in our country. One is having left orientation, Congress is having its own ideology, BJP is having its own ideology. So even if some government is coming into power, we may think in a particular direction. If some left-oriented party is coming to power, we may think they will more focus on lower class of the society, that is workers and marginalized people. If Congress will come, they will do differently. If BJP will come, they will more emphasize on development of business and many other things.
I'm not saying who is right, who is wrong, because FDU ideology has its own advantages and disadvantages. But once there is change in government, even in night only, when I was making this presentation in news highlights, I was saying UP government is in contact with 350 plus organizations worldwide to bring that business, their production units to Uttar Pradesh. So they are working more on that. Then socio-economic factors are again very much important in development of entrepreneurship, because once economic growth will be there in the society, per capita income will increase, or the what is the social things that will influence purchasing behavior, buying behavior of people, and that will ultimately affect entrepreneurship. Then economic factors are there, and some other factors are there. Let us see fastly. Personality factors are initiative. A people, a person, an entrepreneur must be capable of taking initiatives. Then proactive. Proactive is you are always looking for some opportunities. Identification and utilization of opportunity. We have done SWOT analysis. So there is very thin line between opportunity and threat. So an entrepreneur are those people who are capable of converting those threats into opportunities. Then perseverance, working against all odds to overcome obstacles and never complacent with success. Then problem solver, whenever any problem is there, they are capable of handling those problems. Then persuasion to customer and financiers for patronization of his business, and develop and maintain relationship all those people. Self-confidence, you must have confidence on yourself. क्योंकि जैसे मैंने आपको पहले भी बताया, जब भी आप हमारा जो कल्चर है, हमारी जो सोसाइटी है, वो आज भी बिजनेसमैन के बिजनेस को या एंटरप्रेन्योरशिप को बहुत ज्यादा सपोर्ट नहीं करती। इसका कई बार मैं अपने क्लास में बहुत अच्छा एग्जांपल देता हूँ कि जैसे कोई यंग लड़का है, एक के पास सरकारी नौकरी है, उसकी सैलरी 50,000 महीने की है, और एक लड़का बिजनेस कर रहा है जिसकी एवरेज इनकम 2 से 2.5 लाख रुपए महीने की है। आई विल एश्योर यू कि उस 50,000 रुपया सैलरी लड़के वाले के पास शादी के ज्यादा ऑफर्स आएंगे, बिकॉज दैट इज बेसिकली नेचर ऑफ आवर सोसाइटी। और वैसे भी जो बिजनेस कर रहा होता है, उसके रिलेटिव, यदि वो फर्स्ट जनरेशन है, तो इवन उसके पेरेंट्स या सोसाइटी के लोग उस हमेशा ये कॉन्फिडेंस दिलाते रहते हैं कि बिजनेस करना इतना आसान नहीं है, और तुम तुम्हारे लिए इतना आसान नहीं रहेगा, इसलिए नौकरी पकड़ लो। तो एंटरप्रेन्योर के पास सेल्फ कॉन्फिडेंस ना होना चाहिए। देन सेल्फ क्रिटिकल, लर्निंग फ्रॉम हिज मिस्टेक्स, एक्सपीरियंस ऑफ अदर्स। ये वैसे बेटर होता है कि दूसरे के एक्सपीरियंस से ज्यादा चीजें सीखी जाए, बट यदि आपने एक बार खुद एक गलती कर ली है, तो एज एन एंटरप्रेन्योर आपको कोशिश करना चाहिए कि कोई भी गलती आपकी रिपीट ना हो, क्योंकि बिजनेस में यू टर्न बहुत कम होते हैं, होते ही नहीं बिल्कुल। अ प्लानर्स प्लान एवरीथिंग, कलेक्ट इंफॉर्मेशन, प्रिपेयर प्लान एंड मॉनिटर परफॉर्मेंस। देन रिस्क टेकर, रिस्क इज द बेसिक क्वालिटी ऑफ एन एंटरप्रेन्योर, क्योंकि बिना रिस्क के बिजनेस हो ही नहीं सकता। ये कुछ सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर है। कास्ट एंड रिलीजन, कुछ जैसे ये नाम लेता हूं मैं, मारवाड़ी, सरदार, ये कुछ ऐसे कम्युनिटी है जो आपको मारवाड़ीज एंड सरदार्स जो है वो आपको भारत के हर कोने में मिल जाएंगे कुछ ना कुछ बिजनेस करते हुए। इवन मैं यहाँ वर्धा में रह रहा हूँ, वर्धा के मैक्सिमम जो मिठाई की दुकानें हैं, एटलीस्ट 50% तो राजस्थान के लोगों का है। देन फैमिली बैकग्राउंड, यदि किसी का बिजनेस फैमिली बैकग्राउंड है, तो ये एक्सपेक्टेड होता है कि वो आगे बिजनेस करेगा, चाहे वो अपने फैमिली से डिफरेंट करे।
एक मेरा दोस्त बिजनेस कर रहा है, उसके पिताजी हार्डवेयर का काम कर रहे थे, उसने मोबाइल का काम किया, बट आया वो बिजनेस में बिकॉज दे आर समटाइम्स दे आर गेटिंग ट्रेनिंग फ्रॉम चाइल्डहुड, दे आर सीइंग हाउ बिजनेस एक्टिविटीज आर डन, वो सारे फैक्टर्स हो सकते हैं। देन लेवल ऑफ एजुकेशन, वैसे एजुकेशन का बहुत ज्यादा अच्छा कोरिलेशन नहीं है, क्योंकि हमारे देश में नारायण मूर्ति जैसे हाईली क्वालिफाइड एंटरप्रेन्योर्स भी है, एंड धीरू भाई अंबानी के बारे में आप सब लोग जानते होंगे, यदि उनके बारे में नहीं जाना तो पढ़ना चाहिए आपको, या गुरु मुरी को आप, वैसे वो पिक्चराइजेशन है बट स्टिल यू विल गेट अ गुड रिफ्लेक्शन। अदरवाइज ऑल्सो आई विल शेयर वन वेबसाइट दैट इज आई लव इंडिया। आई लव इंडिया पे जब आप इंडियन हीरोज सेक्शन पे जाओगे, वहां पे आपको हर फील्ड के सक्सेसफुल लोगों का प्रोफाइल मिलेगा, जिसमें आपको एंटरप्रेन्योर्स का भी मिलेगा। और इसका एक अच्छा एडवांटेज यह है कि यहाँ पे आपको बहुत बड़े बड़े प्रोफाइल नहीं मिलेंगे, सारे प्रोफाइल आपको एक से दो पेज का मिलेंगे। हु दे आर, व्हाट इज देयर प्रोफाइल, व्हाट चैलेंजेस दे फेस्ड, हाउ दे बिकम सक्सेसफुल एंड विच अवार्ड्स दे गेट, बस इतनी चीजें एक से दो पेज की वहां पे हुई है। और जब आप देखोगे, इवन बहुत सारे आपको अच्छे अच्छे और जो भी सक्सेसफुल आप देख रहे हो, चाहे वो शहनाज हुसैन हो, किरण मजूमदार शॉ हो, या हुएवर इज देयर, किसी ने भी बड़े आसानी से सक्सेस नहीं पाया है। इवन शहनाज हुसैन कमिंग फ्रॉम अ मुस्लिम फैमिली, और उस टाइम पे आप अंदाजा लगा सकते हो जब उन्होंने बिजनेस शुरू किया होगा, पर्दा प्रथा एटलीस्ट आज से ज्यादा था, सोशल प्रेशर आज से ज्यादा था। सो इनिशियली सी स्टार्ट वर्किंग फॉर सम न्यूज़पेपर्स, और बहुत अलग अलग तरीके से फिर उन्होंने सक्सेस पाया। तो उसे एक आपको आइडिया मिलेगा। देन लेवल ऑफ परसेप्शन, लेजिटिमेसी ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप, माइग्रेटरी कैरेक्टर। अब जैसे कुछ जगह के लोग होते हैं जो एक जगह से दूसरे जगह माइग्रेट नहीं करना चाहते, यहाँ के लोगों का जैसे महाराष्ट्र में मैं नेचर देखता हूँ कि वो जहाँ पे है वहाँ बहुत अच्छे से सेटिस्फाइड है। एक मेरे पड़ोस में एक रहते थे, उनको बैंक में है वो, उनको प्रमोशन मिला, प्रमोशन के साथ ट्रांसफर होना था, ट्रांसफर नहीं लेने की वजह से उन्होंने अपना प्रमोशन छोड़ दिया। बट वही यदि बिहार यूपी के लोग होंगे, उनको आप कहीं भी भेज दो, प्रमोशन दे दो, वो भारत के किसी भी कोने में जाने के लिए कभी भी तैयार रहते हैं। अभी जैसे हमने बैकग्राउंड किया, मारवाड़ीज है, वो भारत के किसी भी कोने में जाके बिजनेस करने को तैयार होते हैं। देन सोशल मोबिलिटी इज देयर, सोशल सिक्योरिटी इज देयर, इन्वेस्टमेंट कैपेसिटी इज देयर, एंड मोटिवेशन इज देयर। दीज आर सम ऑफ द सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर्स विच इन्फ्लुएंस डेवलपमेंट ऑफ एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटी। दीज आर फ्यू अदर फैक्टर्स, जैसे कि मैंने आपको बोला कि एजुकेशन का बहुत ज्यादा कोरिलेशन नहीं है, बट स्टिल एंटरप्रेन्योरियल एजुकेशन हेल्प्स इन डेवलपमेंट ऑफ फर्स्ट जनरेशन एंटरप्रेन्योर्स। अब जैसे एक बहुत सारे गवर्नमेंट के स्कीम्स हैं, और इसमें आपके सिलेबस में वैसे मिथ्स ऑफ एंटरप्रेन्योर नहीं था, मिथ्स ऑफ एंटरप्रेन्योर बहुत सारे जो है वो मिसकंसेप्शन है एंटरप्रेन्योर्स के रिलेटेड, और उसमें एक है कि एंटरप्रेन्योर्स आर बोर्न नॉट मेड। यदि केवल जन्म से ही लोग एंटरप्रेन्योर होते हैं, तो फिर गवर्नमेंट इतना इनिशिएटिव क्यों ले रही है, इतने सारे ऑफर्स के साथ क्यों आ रही है, इतना इन्वेस्टमेंट क्यों कर रही है, और उसके बाद फिर सक्सेस कैसे मिल रहा है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो असिस्टेंस की वजह से बिजनेस शुरू करते हैं, उसमें से बहुत सारे फेल भी होते हैं, बट कुछ तो सक्सेस होते हैं जो लंबे समय तक फिर बिजनेस करते हैं, अच्छा एम्प्लॉयमेंट देते हैं लोगों को, अच्छा अर्निंग होता है उनका। देन इम्पैक्ट ऑफ सर्विस सेक्टर, सर्विस सेक्टर जो है वो काफी ग्रो कर रहा है, सर्विस सेक्टर में मेजरली एम्प्लॉयमेंट वगैरह मिलता है। देन इंक्रीजिंग डिमांड फॉर वेराइटी, वी आर ऑलवेज लुकिंग फॉर वेराइटी ऑफ प्रोडक्ट्स, जैसे एक बार जो कपड़ा खरीद लिया वैसा कपड़ा दोबारा नहीं खरीदना चाहते, और हर चीज में वैरायटी चाहिए। खाने के लिए ही रेस्टोरेंट में जाएंगे, पहले अच्छा सा लंबा सा वो भी कहानी की तरह पढ़ के पहले सुनाएगा, फिर उससे डिस्कस करेंगे। देन सो वैरायटी आल्सो गिव्स डेवलपमेंट ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप, बिकॉज
इफ यू आर कमिंग विद समथिंग न्यू। अब जैसे एक जींस घुटने पे फट जाए तो वो फैशन हो जाएगा। एक बड़ा अच्छा अभी इट वाज पोस्टेड ऑन आई थिंक समवेयर ऑन वॉल ऑफ लेट ऋषि कपूर, आप लोगों में से शायद किसी ने वो पढ़ा होगा, इट बिकेम वायरल। वहां पे जारा, यू माइट हैव हर्ड अबाउट जारा ब्रांड, जारा का जो मुंबई का सबसे महंगा स्टोर है जिसका रेंट 2 करोड़ रुपए महीने का है, वहां पे एक कपड़ा लगा हुआ था जिसमें बिल्कुल भिखारियों की तरह कट लगे हुए थे, फटा हुआ कपड़ा था, और वो जारा के शोरूम में डिस्प्लेड था। और जब ऐसे स्टोर में था तो ऑब्वियसली उसका 5-10 हजार से कम का रेट नहीं होगा, तो ऋषि कपूर जी ने उसका फोटो लेके उसके साथ नीचे लगाया था कि इसके साथ एक कटोरी भी फ्री है। सो वैरायटी सीकिंग के चक्कर में हम लोग कल को क्या पहनेंगे, इट हैज बिकम डिफिकल्ट, या क्या हमें पसंद आएगा, क्योंकि फटा हुआ जींस तो काफी पुराना एग्जाम्पल हो गया, वो तो अब इट इज नो मोर इन variety seeking category. Then impact of ethical value system. Ethical value system में कई बार अब जैसे अभी जो माहौल बन रहा है कंट्री में after this हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी के आह्वान के बाद कि बी लोग वो क्या है बी लोकल बी वोकल समथिंग लाइक दैट मीन्स द आइडिया इज टू प्रमोट लोकल ब्रांड्स। अब थोड़ा सा मॉरल मॉरली अब लोग सोच सकते हैं कि चलो जब हम प्रोडक्ट ले ही रहे हैं और जब सिमिलर प्रोडक्ट है तो इंडियन ही क्यों ना ले, एंड अदर मेनी एथिकल कंसर्न्स कैन बी देयर, एथिकल वैल्यू सिस्टम कैन बी देयर। देन इंटरनल कंट्रोल सिस्टम, देन नेक्स्ट ऑन नेक्स्ट स्लाइड इज बिजनेस एंटरप्राइजिंग इन पास्ट। Business has very old history. It might not be documented or something like that. We have a very rich heritage, or from very older time we are having business history. जैसे हमने आपको बताया कि 17th century से शुरू होके फिर आगे धीरे धीरे develop होता गया, ठीक है। फिर overview of Indian society and entrepreneurship development. इसमें आप लोग थोड़ा सा डिटेल में पढ़ लीजिएगा, क्योंकि पॉइंट वाइज ये था नहीं और टॉपिक इतना बड़ा था कि उसको पॉइंट थोड़ा सा करने में और टाइम लग रहा था। तो इसमें बेसिकली एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट, ओवरव्यू ऑफ इंडियन सोसाइटी एंड एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट, सोसाइटी का काफी बड़ा इम्पैक्ट है इसमें एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट में, जैसे कि हमने डिस्कस किया मारवाड़ीज हैं या कुछ ऐसे कम्युनिटी हैं, कुछ ऐसे लोग हैं जो बिजनेस को ही मेनली एम्फेसाइज करते हैं। देन एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट इन पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिया, अर्लियर प्री इंडिपेंडेंस इट वाज द ब्रिटिश रूल, इंडिया कंपनी वाज रूलिंग आवर कंट्री एंड दे वेयर मोर कंसर्न अबाउट टेकिंग मैक्सिमम फ्रॉम इंडिया। सो आफ्टर इंडिपेंडेंस थिंग्स चेंज, इवन इट टुक टाइम सम टाइम बट थिंग्स चेंज स्लोली स्लोली, so you may go through all the phases. Then the Indian startup and past and present. First one is enter Indian startup pre-independence and present, means how business was done pre-independence and how it is done presently. Nowadays things are changing very fast. अब जैसे प्रेजेंट में यदि आपको बिजनेस के लिए लोन चाहिए, आपको बैंक का बहुत ज्यादा चक्कर लगाने की जरूरत नहीं है, आप ऑनलाइन कीजिए एंड यू मे सेलेक्ट योर बैंक विदाउट प्रेफरेंस एंड बैंक एम्प्लॉई इज बाउंड टू रिप्लाई यू विद इन 24 वर्किंग आवर्स। सो स्टार्टिंग में पहले बहुत सारे चैलेंजेस होते थे, बहुत सारे डिफिकल्टीज होते थे बैंक्स, एक उनका मैं देख रहा था फाउंडर ऑफ बायोकॉन किरण मजूमदार शॉ, उनके प्रोफाइल में देख रहा था मैं, तो सी वॉज रिफ्यूज बाई बैंक फॉर अ लोन टू स्टार्ट अ बिजनेस बिकॉज सी वॉज अ वुमेन। तो पहले में और आज के डेट में ऐसा कोई सिचुएशन नहीं है, फ्यू थिंग्स आर स्टिल देयर बट नॉट दैट मच। देन इफेक्ट ऑफ ग्लोबलाइजेशन,
globalization has opened boundary for foreign markets, और भी बहुत सारे इसके बेनिफिट्स हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया कि कैंडल मैन्युफैक्चर करके विदेशों में एक्सपोर्ट किया जाता है, इट गिव अपॉर्चुनिटी टू इंक्रीज योर एक्सपोर्ट। अब जैसे एक और मैं आपको अपने, चूंकि मैं मधुबनी से हूँ, मधुबन पेंटिंग यू माइट हैव हर्ड अबाउट, इट हैज बीन इन ह्यूज डिमांड बाय फॉरेन कंट्रीज ऑल्सो। आफ्टर दैट मधुबनी रेलवे स्टेशन वॉज पेंटेड एंड इट्स वीडियो बिकेम वेरी वायरल ऑन यूट्यूब, तो उसके बाद उसके काफी डिमांड है। तो ग्लोबलाइजेशन की वजह से पीपल इन्वॉल्व इन दिस बिजनेस आर गेटिंग अपॉर्चुनिटी नॉट ओनली फ्रॉम ऑल ओवर इंडिया, फ्रॉम बॉलीवुड सेलिब्रिटीज और मेनी अदर पीपल, बट ऑल्सो दे आर गेटिंग असाइनमेंट्स फ्रॉम फॉरिन कंट्रीज। बट ऑल्सो ग्लोबलाइजेशन हैज कम विद सम प्रॉब्लम्स ऑल्सो। So problems you may see, like many of our traditional products has become out of market. जैसे जितने भी पुराने traditional हमारे जो लघु और कुटीर उद्योग हैं, उनमें जो भी, जैसे मैं कुछ time पे हिमाचल में था, हिमाचली सॉल was very much popular, but nowadays because of quality, अब हिमाचली सॉल के नाम पे भी फैक्ट्रियों में बने हुए वो सॉल्स बिक रहे हैं, जो बड़े बड़े एंटरप्राइजेस के द्वारा बनाए जाते हैं, वो प्रोडक्ट नहीं है जो वहाँ के लोकल वर्कर्स अपने हाथों से बना रहे हैं। और भी बहुत सारे हैं। अब जैसे जो लोकल प्रोडक्ट को प्रमोट करने की बात है, ऐसे ही मेरे एक फ्रेंड से बात हो रही थी, वो वही कह रहा था कि सर एटलीस्ट हम इतना तो कर सकते हैं जिसके लिए सब्स्टिट्यूट अवेलेबल है उसको तो हम लोकल को प्रेफर कर सकते हैं, जिसके लिए सब्स्टिट्यूट अवेलेबल नहीं है। अब जैसे मोबाइल है, मोबाइल में चलो आप चाइनीज छोड़ सकते हैं, लेकिन इंडियन यदि आप खरीदना चाहेंगे तो इंडियन में ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है जहां पे आप तो इंडियन मोबाइल परचेज कर सकते हैं, बट अदर कैटेगरीज में है, इतना हम कर सकते हैं। Hopefully, we will see good growth in every industry related to either make in India or made in India products. अब हम यूनिट 3 में आते हैं। यदि किन्हीं का क्वेश्चन हो तो आप चैट बॉक्स में लिख सकते हैं। फर्स्ट वन इज रोल ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप इन इकोनॉमिक डेवलपमेंट। इकोनॉमिक डेवलपमेंट इज हाईली डिपेंडेंट ऑन एंटरप्रेन्योरशिप। एंटरप्रेन्योरशिप से ही मैक्सिमम एम्प्लॉयमेंट जनरेट होता है, मैक्सिमम लोगों की इनकम, लोगों का इनकम लेवल बढ़ता है, और उससे फिर इकोनॉमी में सर्कुलेशन होने से इकोनॉमिक डेवलपमेंट होता है। तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट इज द प्रोग्रेस इन एन इकोनॉमी और द क्वांटिटेटिव मेजर ऑफ दिस। जैसे हम बहुत सारे टर्मिनोलॉजी यूज करते हैं, आप लोग कॉमर्स के स्टूडेंट हैं, जीडीपी एंड मेनी अदर थिंग्स आर देयर। इट यूजुअली रेफर टू द एडॉप्शन ऑफ न्यू टेक्नोलॉजीज, ट्रांजिशन फ्रॉम एग्रीकल्चर बेस्ड टू इंडस्ट्री बेस्ड इकोनॉमी। अर्लियर आवर इकोनॉमी वॉज हाईली डिपेंडेंट ऑन एग्रीकल्चर, बट इट इज लीडिंग टूवर्ड्स इंडस्ट्री नाउअडेज। And general improvement in living standard. Our living standard is also going up day by day because of business organizations. Then economic growth represents an increase in job and income of the community. Economic growth is generally a short-term concept, while economic development is a long-term commitment. अब जैसे 5 trillion economy का जो target है, वैसे अब कोरोना के बाद उसमें अब कितना टाइम लगता है, दैट वी विल हैव टू वेट एंड वॉच, बट दैट इज बेसिकली अ लॉन्ग टर्म कमिटमेंट। बट जो जीडीपी है, जीडीपी को धीरे धीरे बढ़ाना, इट कैन बी आवर शॉर्ट टर्म एक्टिविटी। देन इकोनॉमिक डेवलपमेंट इज अ प्रोसेस विच इन्वॉल्व्स वेरियस पॉलिसीज बाय विच अ नेशन इम्प्रूव्स द economic, political and social well-being of its people. economic development से ही majorly चीजें बदलती हैं। अब economic development में entrepreneur का क्या role है? entrepreneur कैसे contribute करता है economic development में?
entrepreneurship promote capital formation by mobilizing the idea mobilizing the idle saving of the public. अब जैसे मैंने आपको बताया कि किसी की इनकम है 1 लाख रुपीज की, वो 50,000 रुपया फैमिली में एक्सपेंड कर रहा है मंथली, 20,000 रुपया सपोज उसकी है या 30,000 रुपया है, बट बाकी का भी जो सरप्लस मनी उसके पास है वो भी उसको सर्कुलेट करता है, या तो उसके अलग अलग टाइप के रिक्वायरमेंट्स होते हैं, जैसे एक मेरा साथ में ही कलीग है उसके भैया बेंगलोर में है, तो उन लोगों का शेड्यूल है कि हर संडे को मॉल में जाना है, सुबह फ्रेश होके मॉल में चले जाएंगे, पूरे दिन मॉल में रहेंगे, वहीं शॉपिंग करेंगे, वहीं खाना पीना खाएंगे, वहीं बच्चे खेलेंगे और फिर वहीं से रात का खाना खा के घर वापस आएंगे. सो इट विल कॉस्ट मिनिमम 10,000 to 15,000 फॉर वन डे. सो दैट इज हाउ एंटरप्रेन्योर्स प्रोवोक पीपल और यू कैन से मोटिवेट पीपल टू स्पेंड मोर एंड मोर वॉट एवर सेविंग्स दे आर हैविंग. और फिर उससे क्या होता है, पैसा सर्कुलेशन में आता है, वहां पे डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन के साथ पूरे दिन उन्होंने इंटरेक्ट किया, चैलेंज वाला हो, शॉपिंग वाला हो, रेस्टोरेंट वाला हो, एंटरटेनमेंट वाला हो, PVR वगैरह हो, और उससे फिर वो सर्कुलेशन में आके बहुत सारे लोगों को उससे बेनिफिट होता है. देन इट प्रोवाइड्स इमीडिएट लार्ज स्केल एम्प्लॉयमेंट, बहुत बड़ी एम्प्लॉयमेंट ये देता है. जैसा कि आप देख रहे हैं पूरे देश में कितनी परेशानी है, कितने लोग एक जगह से दूसरे जगह मूव कर रहे हैं, और जो लोग ये मूव कर रहे हैं वो सारे के सारे उन्हीं के द्वारा जॉब दिए गए थे जो छोटे मोटे एंटरप्रेन्योर्स हैं, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब छोड़ के कोई भी जा नहीं रहा है. इट प्रमोट्स बैलेंस्ड रीजनल डेवलपमेंट, इक्वल बेसिकली वो बैलेंस्ड डेवलपमेंट इज प्रमोटेड बाय एंटरप्रेन्योर्स. इट हेल्प reduce the concentration of economic power. Economic power is not in hands of few people, it is distributed. Then it simulates the equitable redistribution of wealth, income and even political power in the interest of the country and so on. These are some of the last point is it also promotes countries export trade. We have many discussions related to the value of rupee in terms of dollar, and rupee's price is coming down because our import is more than export. So export is promoted by majorly entrepreneurs only. Then entrepreneurship, the heart of economic growth. Without entrepreneurship, economic growth cannot be even thought of. जैसे कि हमने पिछले साइड में भी डिस्कस किया, इकोनॉमिक ग्रोथ तभी संभव है जब एंटरप्रेन्योर ग्रो करेगा. And even now, government is also giving most of the PSUs to entrepreneurs. Indian Railway has already started with this Tejas train. So in that again, huge employment opportunity is there. Many organizations will enter into that sector. Otherwise, even IRCT itself is running presently, but later on it is planned that many other organizations will also involve. So entrepreneur is basically the heart of this economic development. Then entrepreneurs and society. How does entrepreneur help the society? In this corona time, you must have seen how entrepreneurs has helped. Either it is Mukesh Ambani, Tata, Azim Premji, and many more. Even Baba Ramdev. Baba Ramdev is also now not only a yoga guru, he is also a very successful entrepreneur. So all has contributed towards the help of society. So donations are there, charitable institutions are there, then a sponsorship is done for the social activity or somewhere. Welfare programs are done by this entrepreneurs, then advisors to respective government. They are also there on many decision making bodies. Entrepreneurs are there with government so that government can do things in best way.
because they are having the practical experience. Then entrepreneurial contribution in India. Entrepreneurial contribution again is huge in terms of employment, in terms of lifting living standard of people, or in terms of many other sectors, either it is social development, even many social causes, NGOs. You must have heard about the concept of NGOs. NGOs are basically working in those areas where government help is not reaching. Either it is related to या तो वो नशा मुक्ति के लिए है या और भी बहुत सारे मतलब अलग अलग क्षेत्र में काम कर रहे हैं. महाराष्ट्र में पानी की बहुत समस्या रहती है तो बहुत सारे ऐसे एनजीओज हैं. इवन शायद आमिर खान का ही एक एनजीओ है पानी के नाम से. अदर मेनी एनजीओज आर अजीम प्रेम जी फाउंडेशन इज वन ऑफ द लीडिंग फाउंडेशन. देन रिलायंस फाउंडेशन इज अगेन देयर लेड बाय नीता अंबानी. सो ऑल दीज आर देयर वेयर entrepreneurial contribution to India is huge. Either it is economic development, social development, and every sector of the society. Then we will go through this again fastly. Models of entrepreneur. Models of entrepreneur are basically the theories of entrepreneurship are based on psychological personality traits, sociological model and socio-economic factor. अब जैसे सब starting में ही मैंने आपको बताया कि जो entrepreneur होते हैं they do not fit in any ideal profile. अब जैसे मैंने आपको बताया कि नारायण मूर्ति जैसे highly qualified लोग भी successful हैं और धीरू भाई अंबानी बहुत ज्यादा क्वालिफाइड नहीं थे बल्कि इवन बहुत कम पढ़े लिखे थे. एट वन पॉइंट ऑफ टाइम ही वाज एशियाज रिचेस्ट पर्सन. उसके बाद यदि अंबानी ब्रदर्स में भी आप देख लोगे बिटवीन मुकेश अंबानी एंड अनिल अंबानी इज मोर क्वालिफाइड देन मुकेश अंबानी बट यू कैन सी द डिफरेंस. अजीम प्रेम जी इवन वॉज नॉट अ ग्रेजुएट. Earlier his father was in a spices business but later on he came with IT. अभी भी विप्रो के बहुत सारे आप products देखोगे FMCG sector में but विप्रो का नाम सुनते ही हमारे दिमाग में IT ही आता है. तो बहुत सारे ऐसे फिर models हैं जिसमें ये describe करने का कोशिश किया गया है कि किस वजह से लोग बिजनेस स्टार्ट करते हैं एंटरप्रेन्योरशिप लोग एंटरप्रेन्योर बनते हैं. तो इसमें मेजरली हम दो टाइप का थ्योरी देखेंगे साइकोलॉजिकल ट्रेट्स और सोशियोलॉजिकल मॉडल्स. साइकोलॉजिकल में बेसिकली ये चार हैं नीड फॉर अचीवमेंट लोकस ऑफ कंट्रोल साइको डायनेमिक मॉडल एंड रिस्क टेकिंग प्रोस्पेंसिटी propensity. So now let us talk about this need for achievement model. You might have studied somewhere that is need hierarchy of Maclin. Maclin advocated three types of need. That was the first was need for achievement, need for power and need for affiliation. So here he is advocating that most of the people start their business for achievement perspective. Okay. At least in case of female entrepreneurs, most of the females start their business enterprise for their achievement mode. वैसे भी यदि वो male and female का एक मैं study पढ़ रहा था यदि हम male की बात करें तो male ज्यादा मनी ओरिएंटेड होते हैं जॉब के लिए भी वो सैलरी पैकेज जहां पे ज्यादा मिले वहां पे ज्यादा शिफ्ट करना ज्यादा पसंद करते हैं. बट फीमेल्स के लिए जहां का वर्क कल्चर अच्छा हो जहां पे काम करने का माहौल अच्छा हो वहां पे वो ज्यादा प्रेफर करती है. तो इस थियोरी के अनुसार दिस थियोरी states that people desire to achieve something for their inner feeling of accomplishment. Means वैसे लोग जो कुछ अचीव करना चाहते हैं जो कुछ डिफरेंटली करना चाहते हैं वो फिर बिजनेस स्टार्ट करते हैं
एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटी में आते हैं। इसके कुछ ऑब्जर्वेशंस और क्रिटिसिज्म भी है। दिस थ्योरी हैज बीन क्रिटिसाइज्ड ड्यू टू द फॉलोइंग। फर्स्ट वन इज थ्योरी इज कंट्राडिक्शन एंड इट हैज अ लिमिटेड एविडेंस। मतलब जो इसका जो भी फाइंडिंग्स है वो बड़ा ही कॉन्ट्राडिक्टरी है, क्योंकि मेनली जो बहुत सारे केसेस में प्रॉफिट मोटिव होता है, प्रॉफिट कमाना पर्पस होता है, और इसके एविडेंसेस बहुत कम है। अब जैसे बहुत कम लोग ऐसे हैं जो कुछ अचीव करने के लिए बिजनेस करते हैं, मैक्सिमम लोग प्रॉफिट कमाने के लिए करते हैं और उनका मोटिव ही प्रॉफिट कमाना होता है। फिर इट होल्ड्स ट्रू टू सम केसेस व्हाइल टू अदर केसेस इट इज नॉट। पहले मैंने आपको बताया कि कोई आइडियल प्रोफाइल नहीं है, किसी भी एक प्रोफाइल में फिट नहीं होते, तो इसीलिए कहीं पे ये सही हो जाता है, बाकी जगह गलत हो जाता है। इट हैज नो डायरेक्शन ऑफ कॉजलिटी, मींस कॉजलिटी मींस इसका ना कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप कुछ खास नहीं है। द थियरी मे बी रिलेटेड टू द वेस्टर्न कल्चर वेयर पर्सनल अचीवमेंट इज वेरी मच अप्रिसिएटेड बाय द सोसाइटी कंपेयर टू अदर कंट्रीज। वेस्टर्न कल्चर में ये ट्रू हो सकता है, इंडियन कल्चर में बहुत ज्यादा ट्रू नहीं है ये। देन इट इज लिमिटेड टू बिजनेस पीपल वाइल अदर पीपल ऑल्सो शो दैट बिहेवियर। जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन से, अब जैसे मुकेश अंबानी के बेटे और बेटी दोनों बिजनेस में आए हैं, तो हो सकता है उनके लिए अचीवमेंट मोटिव हो, क्योंकि उन्हें बाकी और किसी भी चीज की कमी नहीं है। बट जैसे यदि कोई नया स्टार्टअप है जो मुद्रा लोन से 50,000 का छोटा सा अमाउंट लेके अपना कोई रेडी पटरी शुरू किया है, तो उसके लिए वो अचीवमेंट मोटिव नहीं है। अभी जो मेनली प्रॉब्लम हुआ है, जब पूरा मार्केट बंद हुआ, तो जो डे टू डे बेसिस पे कहीं बाजार पे कहीं डेयरी पे काम करने वाले लोग थे, तो वो अपने अचीवमेंट मोटिव के लिए नहीं, प्रॉफिट के लिए, अपने घर चलाने के लिए बिजनेस कर रहे थे। देन लोकस ऑफ कंट्रोल, नेक्स्ट वन इज देयर। दिस थियरी स्टेट्स दैट देयर इज अ डिग्री टू विच वन बिलीव दैट ही और सी इज इन कंट्रोल ऑफ वन्स डेस्टिनी। दिस कैन बी ईदर इंटरनल और एक्सटर्नल। लोकस ऑफ कंट्रोल के वजह से भी होता है। इंटरनल, द इंटरनल बिलीव, द इंटरनल्स बिलीव दैट व्हाट हैपेंस टू देम इज अ रिजल्ट ऑफ देयर इंटरनल एफर्ट, वेदर इट इज गुड और बैड। मतलब जो भी हुआ उनके खुद के एफर्ट की वजह से हुआ। एक्सटर्नल, दीज बिलीव्स दैट व्हाट एवर हैपेंड टू देम इज अ रिजल्ट ऑफ एक्सटर्नल फैक्टर। मीन्स बहुत सारे फैक्टर्स आपको ऐसे मिल जाएंगे जो जहां पे आप शिफ्ट कर सकते हैं अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी को। मीन्स मैं तो सही ही कर रहा था, ये कुछ चेंजेस आ गए, गवर्नमेंट नहीं आ गई, उसने चेंज कर दिया, रूल चेंज हो गया इस वजह से, सो व्हाट एवर यू कैन शिफ्ट टू एक्सटर्नल फैक्टर्स। देयरफॉर द थियरी कंटेंड्स दैट इंटरनल are more successful in business than external. Means you must take responsibility. Yadi aap responsibility lete hain, then chances of being successful will be more. Iske bhi kuch observations and critics hain. There is limited research support to this theory. Baar baar har ek theory mein wahi aayega. क्योंकि जो entrepreneur है, जो बहुत पढ़ा, आगे हम education level पे बात करेंगे, कई बार हम लोग भी डिस्कस करते हैं, या आप लोगों के भी कुछ ऐसे मित्र होंगे जिसने सपोज 10वीं करके पढ़ाई छोड़ दिया होगा, किसी छोटे मोटे बिजनेस में लग गया होगा, वो शायद आपसे ज्यादा कमा रहा होगा मंथली, जो हम और आप पोस्ट ग्रेजुएट करके बड़ी बड़ी डिग्री लेके सैलरी पा रहे हैं। तो कोई भी प्रोफाइल फिट नहीं है, जस्ट गो थ्रू इट। आई एम रनिंग शॉर्ट ऑफ टाइम, सो सिमिलर द थिंग्स आर देयर। मूविंग टू नेक्स्ट स्लाइड, psychodynamic model. This was pronounced by K.D. Bryce. This says that people tend to be self-employed and become successful because of troubled childhood. Means यदि किसी के बचपन में यदि कुछ परेशानी रही, उसे अच्छी शिक्षा नहीं मिल पाई, अच्छे से नहीं हुआ, तो उसने कई बार आप देखोगे गांव में छोटा मोटा मेला लगता है, वहां पे कुछ बच्चे गुब्बारे बेच रहे होते हैं, खिलौने बेच रहे होते हैं, तो उसी टाइम से, क्योंकि छोटे जिसके पास है, यदि मेरे पास पैसा है तो मेरा बेटा उस मेले में खर्चा करने जाएगा, ना कि वो कुछ बेच रहा होगा,
वही जिसके पास नहीं है वो वहां पे कुछ खरीद रहा होगा। दिवाली पे भी आप लोगों ने बहुत सारे सोशल मीडिया पे पोस्ट देखे होंगे जहाँ पे पता है कि दिवाली पे मार्केट में लोग आएंगे तो वहां पे छोटे छोटे बच्चे गुब्बारा हाथ में ले लेके डंडी में लगा के बेच रहे होते हैं, या कुछ कुछ बेच रहे होते हैं जो जिससे बच्चे अट्रैक्ट हो। तो वो उसी टाइम से इस क्वालिटी को डेवलप करते करते आगे चल के सक्सेसफुल बिजनेसमैन बन जाता है। इन ट्रबल चाइल्डहुड चिल्ड्रन टेंड टू बी लैकिंग सिक्योरिटी और अब्यूज्ड, लो सेल्फ एस्टीम, लैक ऑफ कॉन्फिडेंस, देयर फॉर ग्रोइंग इन सच एन एनवायरमेंट सम पीपल डू हैव रिप्रेस्ड विशेस टुवर्ड्स दोज इन कंट्रोल। तो उस टाइप से वो फिर आगे कुछ ना कुछ डिफरेंट करने का, अपने बदौलत कुछ करने का कमिटमेंट करते हैं अपने से और फिर आगे सक्सेसफुल होते हैं। इसका भी क्रिटिक है, दिस थियरी एक्सप्लेन द बिहेवियर ऑफ एक्सट्रीम कैटेगरी ऑफ पीपल लीडिंग आउट द रेस्ट। और उसके बाद इसमें ये भी होता है कि कुछ ऐसे सिचुएशंस से गुजरने के बाद क्रिमिनल बन जाएगा, ड्रग एडिक्ट बन जाएगा या शराबी बन जाएगा। तो इसका फिर से कोई बहुत ज्यादा मतलब कॉन्फिडेंस से या कंफर्मिटी से आप नहीं कह सकते। देन रिस्क टेकिंग प्रोपेंसिटी इज देयर, दिस थ्योरी कंटेंट्स अबाउट वंस विलिंगनेस टू एक्सेप्ट रिस्क, पीपल हु आर मोर लाइकली टू एक्सेप्ट रिस्क एंड टेकिंग चांसेस आर मोर लाइकली ऑफ बीइंग सेल्फ एम्प्लॉयड देन दोज हु डू नॉट टेक रिस्क। आप लोगों से शायद मैंने उसका कर्नल सैंडर्स का मैं डिस्कस किया था, आप लोग उसे एक बार उस वीडियो को जरूर देखिएगा, यूट्यूब पे 5-6 मिनट का वीडियो है। कर्नल सैंडर्स इज बेसिकली द फाउंडर ऑफ KFC एंड आई विल नॉट टेल यू एनीथिंग अबाउट हिम, जस्ट गो थ्रू दैट वीडियो। आपको हिंदी में देखना हो, इंग्लिश में देखना हो, सारा अवेलेबल है एंड जस्ट यू विल बी इन ए पोजिशन टू अंडरस्टैंड इफ यू हैव सम कमिटमेंट, नो डिफिकल्टी ऑफ लाइफ कैन स्टॉप यू डूइंग दैट। बस एक चीज मैं बताता हूं कि कर्नल सैंडर्स 65 ईयर्स के एज पे आफ्टर गेटिंग रिजेक्शन फ्रॉम 1000+ प्लेसेस ही बिकेम सक्सेसफुल। नाउ एवरीबडी नोज व्हाट KFC इज एंड हाउ व्हाट इज देयर बिजनेस। इवन लेटर ऑन इट वॉज परचेज बाई कोका कोला, बट स्टिल ऑन लोगो ऑफ KFC सैंडर्स इज स्टिल देयर। And its critics is again here risk taking propensity. People who take risk normally take a calculated risk and do not gamble. वो हमेशा calculated risk लेता है. That is basically the difference between business and gamble. कई बार हम ऐसे stock market और gamble को calculate करते हैं, but business is also business में एक ये होता है कि हम calculated risk लेते हैं, gamble में हमारे पूरा का पूरा डेस्टिनी पे फॉर्चून पे डिपेंड करता है कि हम सक्सेसफुल होंगे या फेल होंगे। पीपल हु आर सक्सेसफुल इन बिजनेस आर मॉडरेट रिस्क टेकर, बहुत हाई रिस्क टेकर नहीं होते हैं मोस्ट ऑफ द पीपल। इट हैज बीन सजेस्टेड दैट बीइंग नॉट इनोवेटिव और नॉट प्रोड्यूसिंग अ न्यू प्रोडक्ट इज मोर रिस्की, दैट इज आइडलनेस इज मोर रिस्की देन एवर। मीन्स यदि आप नया नया प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस नहीं करते हैं तो वो ज्यादा रिस्की है। रिस्क इज नॉट ओनली फाइनेंशियल लॉस बट ऑल्सो इमेज लॉस और लॉस ऑफ रिलेशनशिप विद अदर पीपल इन द सोसाइटी। मीन्स यदि के ज्यादा रिस्क आप लेते हैं तो ना केवल आपको फाइनेंशियल लॉस होगा बल्कि आपके रिलेशनशिप भी इफेक्ट होंगे। देन सोशियोलॉजिकल थियोरीज ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप इज देयर, these theories suggest that entrepreneurial behavior is a function of the individual's interaction with the society. individual kaisa karta hai, वैसे इसमें आप लोगों के मटेरियल में नहीं था, एक FW Young का बहुत अच्छा वो है, तो उसमें उन्होंने ये बताया था कि सोसाइटी में ऐसे लोग जिनके पास रिसोर्सेज एक्सेसिबल हैं बट they are not very much respected by the society, those people are getting more success in business. Sociological model that have received significant empirical support
are the intergeneration inheritance of enterprise culture, social marginality and ethnicity. Sir, I will take at most 5 to 7 minutes more. Okay, sir. Okay. But we have got another class at 11 o'clock, so you can take another. Just I'm. Sure, sir. Sure. Please go ahead, sir. Please go ahead, sir. Okay. So, social marginality model, this theory suggests that individuals who perceive a strong level of incongruence between their personal attribute and the role they hold in society will be motivated to change the or construct the their social reality. Next slide. Then ethnicity is there. An ethnic origin of a person is said to influence the choice of between paid employment and self-employment, as well as performance in starting में भी हम लोगों ने कई सारे example देखा है. कुछ जगह के लोग या community के लोग ऐसे होते हैं जो business करना ज्यादा prefer करते हैं, चाहे business का size छोटा हो या बड़ा हो. So evidences to cover evidence of over-representation of certain ethnic group in business careers abounds throughout the world. Next. Intergeneration inheritance of enterprise culture via role modeling. जैसे intergeneration, एक generation से दूसरे generation जब business जाता है. Suppose यदि किसी के पिता business में है और उसके role model उसके पिता है, तो इट इज वेरी हाई चांसेस आर देयर कि वो आगे जाके सब वो होगा, एंटरप्रेन्योर बनेगा. उसी में से यदि दो भाई होते हैं तो एक को बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं रहता, दूसरा इंटरेस्टेड होता है क्योंकि उसके रोल मॉडल उसके फादर हैं या उसके कोई रिलेटिव हो सकते हैं. सो थ्रू दिस आल्सो एंटरप्रेन्योर्स आर डेवलप. नेक्स्ट. अ स्मॉल फर्म एज रोल मॉडल. There are many small firms are there in near around. So if they are becoming successful, then other people, next generation is again very much motivated by those people. कि एक व्यक्ति जिसने बड़े छोटे से कैपिटल से छोटे से लेवल से बिजनेस शुरू किया और इतना आगे तक गया, यदि वो गया तो मैं भी कर सकता हूँ, ये कॉन्फिडेंस फिर न्यू जनरेशन में आता है. नेक्स्ट. Social development model. This theory again contends that it is the transactions with different context in one's life and career that shapes one's propensity in the self-employment. कुछ ऐसा उसके या तो करियर में घटित होता है या उससे कुछ ऐसा एक्सपीरियंस होता है जिससे फिर वो अपना बिजनेस करने के लिए मोटिवेटेड होता है. नेक्स्ट. लेवल ऑफ एजुकेशन. अगेन यहाँ पे कॉन्फ्लिक्टिंग वो है, बहुत ज्यादा डिटेल में भी नहीं बता पाऊंगा. बस ये है कि कई बार एक कॉन्सेप्ट ये मानता है कि फॉर्मल एजुकेशन होने से लोग एंटरप्रेन्योर की तरफ जाते हैं, बिजनेस स्टार्ट करने की तरफ जाते हैं, क्योंकि उन्हें पता होता है कहाँ से फाइनेंस लेना है, कहाँ से हेल्प लेना है. बल्कि दूसरा आर्ग्यूमेंट ये है कि जितना इंडिविजुअल पढ़ा लिखा होता है उसकी रिस्क टेकिंग कैपेसिटी उतनी कम हो जाती है. वो इतना ज्यादा सोचता है कि वो कुछ नया कर ही नहीं पाता, वो प्लानिंग में ही फंसा रहता है. नेक्स्ट. एंटरप्रेन्योरशिप एजुकेशन. जैसे कि हमने डिस्कस किया, गवर्नमेंट ने भी सजेस्ट किया है मोस्ट ऑफ द कोर्सेज में इसको पढ़ाने का. तो कई बार एंटरप्रेन्योरियल एजुकेशन आने से लोग इसकी तरफ मोटिवेटेड होते हैं, क्योंकि उसमें उनको जैसे आप ही पढ़ेंगे, अभी इनके बारे में हमने बेसिक पढ़ा, फिर सोर्सेज ऑफ फाइनेंस कैसे ले सकते हैं, कौन कौन से ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो आपको हेल्प करते हैं या आप के लिए उनको अप्रोच कर सकते हैं. नेक्स्ट. एक्सपीरियंस इज अगेन देयर. जितना मैंने पढ़ा है या जितना मैं समझ पाया हूँ पिछले 10 सालों में इस पेपर को, ये डिजायर्ड होता है कि तुरंत एजुकेशन लेने के बाद इंडिविजुअल को अपना बिजनेस स्टार्ट नहीं करना चाहिए. उसे जिस बिजनेस में वो जाने वाला है उसमें पहले कुछ दिनों का एक्सपीरियंस लेना चाहिए, चाहे वो इंडस्ट्रियल एक्सपर्टाइज हो, मैनेजमेंट एक्सपर्टाइज हो या एंटरप्रेन्योरियल एक्सपर्टाइज हो, तब सक्सेसफुल होने के चांसेस ज्यादा होते हैं. नेक्स्ट. So this was all about, even we are short of time, you people already have a class after 9 minutes only.
So, if anyone has one, two question, we can take up. Sir. Thank you, sir. Thank you very much. Learner sir also requested you can put questions pertaining to this block in the next session also. Yes. So thank you very much for your patience and allowing our resource person and all of us to linger for another 20 minutes. Next class will be in entrepreneurship development. Block 2 will be on most probably 27th from 9 to the same time, 9 to 10:30. All the learners are requested to join. And I also request them, to it is high time to prepare their assignments because the last date is probably, if I'm correct, Hirod, correct me, 14 June probably is the last date of submission of assignments. Yes, sir, 14 June. So all the learners are requested to submit their assignments on time. That is by 14 June in Sudraiki. And we will go ahead with this entrepreneurship development in the coming session. Thank you very much. Thank you, sir, once again for your elaborate lecture.